अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड आफ्टरनून टू एवरीवन। आई स्टार्ट इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट ग्रेशियस द मोस्ट मर्सीफुल एंड द पीस बी अपॉन आवर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दिस इज फैसल नदीम फ्रॉम एएमपी एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम प्रोफेशनल। अ वेरी वार्म वेलकम टू एवरीवन। टुडे वी आर हियर फॉर द एएमपी फ्री एम्प्लॉयबिलिटी ट्रेनिंग प्रोग्राम। टॉपिक फॉर टुडे इज कैंपस टू कॉर्पोरेट। आई वुड नाउ डू अ शॉर्ट प्रेजेंटेशन अबाउट एएमपी। AMP is a non-for-profit organization registered under Section 8 of the Companies Act 2013, Government of India, for providing voluntary social service to meet the needs of underprivileged individuals, that is, upliftment of the underserved and needy through educational and vocational training, employment support, medical relief, economic empowerment, student mentorship, and guidance. The above services are provided to needy individuals irrespective of caste, creed, and religion. Employment assistance cell. Keeping in mind of AMP core objective of supporting the underprivileged, promoting education and creating economic empowerment, AMP had launched a special project named Employment Assistance Cell, and today it is one of the core projects of AMP. Major EAC activities. Our major EAC activities include job fairs, job drive, employability training programs in colleges, skill training company tie-ups, candidate mobilization, skill development courses. Job fairs. Job fair is one of the flagship project of AMP, and we have successfully organized 43 plus job fairs till now. Every job fair has a participation of minimum 50 companies and 2000 plus candidates. AMP has organized job fairs in the past in collaboration with Thane Police, Aurangabad Police, West Bengal Minority Finance Development Corporation, Andhra Pradesh State Minorities Finance Corporation, and other reputed NGOs. Job drivers are similar to fairs, but organized on a much smaller scale compared to job fairs. In a job drive, we typically invite only up to 2 to 3 corporates who have specific openings and advertise their office profiles in order to attract suitable candidates. Employability training program. ETP is developed by the AMP to assist job seekers find the right job at the right place at the right time. We team up with colleges in different cities and conduct ETP programs online as well as offline. Our training programs will cover the following: personality development, effective CV writing, interview techniques, job search strategies. It aims to create awareness and groom young graduates who are aspiring to be professionals. Skill training companies tie-up. AMP has partnered with reputed skill training companies like Tata Trust, Whirlpool, Tech Mahindra Foundation, etc. We have also arranged skill training melas in Mumbai by inviting around 20 skill training companies to hire and train unskilled candidates who could not pursue their higher studies after 10th and 12th standard. Candidate mobilization. AMP has mobilized candidates for various skill development courses like home appliances technician, AC technician, mobile repairing technician, and solar engineering under Skill India mission in centers all across India. Our achievements. Employment assistance cell, 43 plus job fairs, out of which 9 online job fairs, 275 plus job drives, out of which 20 online job drives, 220 plus employability training programs, out of which 37 online ETPs, 100 plus mock interviews in colleges, 25,000 plus candidates placed in jobs. Career fairs. Organized 6 career fairs, benefited 150,000 plus students. Our new initiative, empowersjobs.com, connect right talent with right opportunity. Empowersjobs.com was launched on 6 December 2020. It is a unique job portal with comprehensive offerings introduced by AMP, India Foundation for Job Seekers, especially those hit by COVID pandemic. Thank you very much. I would like to introduce the speaker for today, Mr. Rahil Khan. I would now like to give a brief description about our speaker. Mr. Rahil Khan is a postgraduate in pharmacology, having over 13 years of experience in leading national and international universities as an academician. He gained additional experience through working in Indian as well as international multinationals at different positions such as marketing executive, business development manager, pharmacists, and even served as regional training manager in healthcare companies. I would like Mr. Rahil Khan to please take over the session and start the session. Thank you very much, Mr. Faisal, as well as Mr. Syed Adil Ali, for inviting me on this wonderful platform where we can interact with the students and we can actually explain them how to get the jobs into the corporates. I would like to tell the students that please be interactive. I know this is a kind of webinar, but still you can be interactive.
through the use of chat box. And I have my friend Mr. Faisal over here, who is going to help me with the answers for the chat which you are going to write. जो अभी आप चैट में लिखोगे और जो भी हम बात करेंगे, स्टूडेंट से मैं बात कर रहा हूँ, तो आप चैट के थ्रू बात कर सकते हैं. ऐसे नहीं है कि इंटरेक्टिव नहीं होगा सेशन. वेबिनार होने के बाद भी ये चीज़ इंटरेक्टिव हो सकती है. एंड वी आर गोइंग टू रियली ट्राई टू मेक इट मोर इंटरेक्टिव इन दैट पर्टिकुलर सेंस. सो नंबर वन थिंग इज why we are all here. Okay, as a student, and I guess most of you are in the second year of your diploma in pharmacy, because first year ka admission abhi tak hua nahi hai. Am I right or wrong? Sab second year diploma pharmacy ke students hai. Please interact with the sir. You can write yes. Okay, good, very good. We are really getting the chat, and that's an interesting thing. Very good. Okay, now next thing is this is the workshop or this is the webinar where you are going to understand how to increase your employability in pharmaceutical industry. Okay, what you can do in a pharmaceutical industry, how to get a job, what are the basic requirements to grab a job, right? Because most of the time our pharmacy students, they are busy in studying. Wo log generally jo study karte hain, 2 साल का डिप्लोमा फार्मेसी में या 4 साल बैचलर्स इन फार्मेसी में, ज्यादातर स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ कोर टेक्निकल नॉलेज पर फोकस करते हैं, which is really essential, जरूरी है. आपके सब्जेक्ट्स होंगे जैसे फार्मास्यूटिक्स सेकेंड, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकेंड, देन पीएलटी फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी, देन यू मस्ट बी हैविंग डीएसबीएम फार्मास्यूटिकल ज्यूरिसप्रूडेंस एंड हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी. ये सारे सब्जेक्ट्स हमको जो है तो टेक्निकल नॉलेज देते हैं कि एक फार्मासिस्ट को किस तरह होना चाहिए, उसके पास क्या नॉलेज होना चाहिए, टेक्निकल नॉलेज ड्रग्स के बारे में, डिजीजेस के बारे में, कुछ लॉज होते हैं ड्रग्स के से रिलेटेड, उसके बारे में हमको पता चलता है. बट द वन थिंग विच इज नोन एज दैट इज कॉल्ड सॉफ्ट स्किल्स, एंड सॉफ्ट स्किल्स आर वेरी कनेक्टेड विथ यू नो टू गेट अ जॉब एंड टू स्टे इन अ जॉब. हमारी लाइफ के जो 20 साल होते हैं ना, वो हमारा जनरली IQ के ऊपर बेसिस होता है. 20 साल 25 साल हमारे जो लाइफ के होते हैं, 20 से 22 साल IQ इसमें बहुत जरूरी होता है, जिसमें हम जो है तो हमारा नॉलेज गेन करते हैं. बट इसके आने वाली जो लाइफ है, इसके लिए तैयार होने के लिए हमें सॉफ्ट स्किल्स का होना बहुत जरूरी है. सो होप यू आर गोइंग टू एंजॉय द सेशन. एज आई हैव सम क्वेश्चन, व्हाई आर यू स्टडिंग? व्हाई आर यू स्टडिंग? एंड द आंसर विल बी, most of the students will say to work. Okay, and if I will again ask you that why you want to work, so again the question answer will come to earn. Okay, now to earn or to make a career, okay, or to do whatever, to make a professional person into your life, or to have a house, to have a beautiful family, to have securities for your family, ye sari cheeze aapke answer mein aayegi. Okay, but the one thing is that you are studying to become a responsible citizen. Okay, this is the number one thing which everyone should understand. Okay, ki hum log jo bhi study karte hain to kaam karne ke liye karte hain, paisa kamane ke liye karte hain, apna career banane ke liye karte hain, but sabse better cheez ye hai to become a better human being and to become a better citizen. Okay, so hope you will understand this. Now comes the employability skills. Okay, what skills are there कि आपको employable होने के लिए, चाहे आपको job करना है, चाहे आपको अपना medical store खोलना है, in which we call as entrepreneurs. Okay, an entrepreneur is a person who opens up his own venture and who also gives some jobs to other people. So if you are going to open आपका खुद का अगर आप medical store open करते हो, तो definitely you are going to provide the employment to others as well. That is called an entrepreneur. Or if you want to seek a job, so ये जो भी काम आप करने वाले हो, इसके लिए employability skills की जरूरत होती है. What are those things? Number one is learning, which you are already doing. Okay. Then teamwork, problem solving attitude, initiative taking attitude, planning and organizing, self management, communication and technology. You have to learn all those things. Okay.
as you can see over here, none of the point reflects the things which you are studying currently. That is the core of pharmacy. Okay, जो आपका core pharmacy subjects है उससे कहीं भी ये चीजें reflect नहीं करती है. इसीलिए ये चीज, ये webinar आपके लिए important होने वाला है. So I would like to tell all of you to pay attention and be interactive. Thank you. Learning जो होती है ये हमारी generally तीन type से होती है. जो भी लोग लर्निंग करते हैं, वन इज विजुअल लर्निंग. कई बार चीजें देख के सीखी जाती है, जैसे कि ग्राफ होते हैं, इलस्ट्रेशन होते हैं, पिक्चर्स होते हैं, वीडियो होते हैं. ये सारी चीजें हम जब देखते हैं और हमारे दिमाग में उसका एक खाका बन जाता है और हम उसको सीख लेते हैं. देन कम्स ऑडिटरी लर्निंग. ऑडिटरी लर्निंग इज समथिंग कि हम जो सुनकर समझते हैं. ओके, लेक्चर में आप लोग कई बार सुनते हो, बट ये ऑडिटरी लर्निंग जो होती है ये बहुत ज्यादा इसलिए ये नहीं हो पाती क्योंकि बच्चे ध्यान नहीं देते हैं. ओके, बट कई वर्ड्स जो होते हैं वो हमको सुन के ही सीखने आते हैं. जैसे कि मैं अभी जो लैंग्वेज में आपसे बात कर रहा हूँ, वेदर आई एम टॉकिंग इन इंग्लिश या मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ, ये लैंग्वेज अपने कानों से सुनकर आपने सीखी है. ओके, आंखों से देखकर आपने पढ़ी है. सो देयर इट इज. देन कम्स काइनेस्थेटिक. काइनेस्थेटिक इज समथिंग बाय डूइंग समथिंग. ओके, मतलब कि हैंड्स ऑन एक्टिविटी. जब आप कोई चीज प्रैक्टिकल करके सीखते हो तो वहां आपको समझ में आती है ये सारी चीजें. अभी आप फार्मेसी को सीख रहे हो, इसी तरह से आई वॉन्ट यू टू लर्न दी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स थ्रू दिस पर्टिकुलर सेशन. एंड हियर एज यू कैन सी, इफ यू वॉन्ट टू अर्न यू हैव टू लर्न. रिमेंबर, आई होप माई वॉइस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. सर मेरी आवाज बराबर आ रही है? Yes, yes, you are audible. Okay, thank you. So here I want to tell you, if you want to earn, you have to learn. Okay, and if you learn, you are definitely going to earn. You are going to earn what? You are going to earn not only money, but prestige, fame, respect, honor, etc., etc. Okay, ये सारी चीजें earn करनी बहुत जरूरी है. Money पर बात रुकता नहीं है, उसके अलावा भी इंसान को बहुत सारी चीजें earn करनी जरूरी होती है. That is prestige, fame, honor, okay, love and affection of others. ये सारी चीजें, तो उसके लिए हमको ये चीज सीखनी बहुत जरूरी है. सी देयर आर बेसिकली टू काइंड ऑफ माइंडसेट्स व्हिच वी नाउ कंप्लीटली नो अबाउट. वन इज नोन एज फिक्स्ड काइंड ऑफ माइंडसेट, अनदर नोन एज ग्रोथ काइंड ऑफ माइंडसेट. कई सारे स्टूडेंट्स होंगे जो अभी ये सोच रहे होंगे कि यार ये क्या वेबिनार है, हमको ये क्या जरूरी है सीखना, हमको तो फार्मासिस्ट बनना है, हमको तो ये देखना है कि बस हमको कितनी ड्रग्स याद हो जाए, क्लासिफिकेशन कितने याद हो जाए, स्ट्रक्चर किस तरह से बनाने हैं. ओके, पायरिमिडीन, पायराजोलिन, ओके, पायरोल, ये सारी चीज़ों के स्ट्रक्चर हमको ध्यान में रखने हैं और हमारा काम हो जाएगा. ओके, ये चीज़ें ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, बट ये आपको कहीं ना कहीं अगर आपकी ये सोच है तो देन यू मस्ट बी हैविंग अ फिक्स्ड काइंड ऑफ माइंडसेट विच यू शुड अंडरस्टैंड, विच इज़ नॉट रॉन्ग. मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, बिकॉज जिस बहुत सारे लोगों के होते हैं फिक्स काइंड ऑफ माइंडसेट, जो एक पर्टिकुलर चीज के आगे सोचते ही नहीं. बट वी शुड हैव ग्रोथ माइंडसेट. ग्रोथ माइंडसेट में ये होता है कि यार आज कुछ नया सीखेंगे, आज कुछ नया करेंगे. ओके, दैट इज कॉल्ड अ ग्रोथ माइंडसेट. और जो फिक्स माइंडसेट वाले पीपल होते हैं, दोज आर बेसिकली दे हैव फेलियर इज द लिमिट ऑफ माई एबिलिटी. दैट मीन्स वॉट, कि अगर मैं कभी फेल हो जाता हूँ तो मेरी लाइफ खत्म हो गई. कई सारे लोग, आप लोगों ने सुना होगा कि वो पढ़ना छोड़ देते हैं, वो पढ़ाई से इंटरेस्ट निकाल लेते हैं, या कई लोग जो है तो कुछ और डिप्रेशन में चले जाते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ फेलियर. फेलियर इज अ पार्ट ऑफ लाइफ, नॉट द हार्ट ऑफ लाइफ. ओके, फेलियर सिर्फ जो है तो एक पार्ट है लाइफ का. ओके, और वो होना बहुत जरूरी है क्योंकि फेलियर के साथ ही हम बहुत कुछ सीखते हैं. देन आई एम आइदर गुड एट इट और आई एम नॉट. कई सारे लोग ये सोचते हैं कि मैं कुछ चीज में अच्छा हूँ या तो बिल्कुल नहीं हूँ. बट जो ग्रोथ काइंड ऑफ माइंडसेट होते हैं, वो जब फेलियर होता है तो उसको एक अपॉर्चुनिटी समझते हैं. एंड दे लर्न. ओके, दे वॉन्ट टू लर्न फ्रॉम देयर फेलियर्स. सो एंड चैलेंजेस हेल्प मी ग्रो, दैट्स व्हाट दे सी. कई बार होता है ना, चैलेंज अगर किसी के सामने कुछ रख दो तो बहुत सारे लोग जो है तो वो हार मान जाते हैं पहले, लेने से पहले. बट जो ग्रोथ माइंडसेट वाले पीपल होते हैं वो उसको अटेम्प्ट करते हैं, नो मैटर वेदर दे आर गोइंग टू गेट सक्सेस इन इट और नॉट. चाहे वो उसमें सक्सेस मिले उनको या ना मिले, बट जो उन्होंने अटेम्प्ट किया है, दैट इज देयर सक्सेस. सो वी ऑल शुड हैव अ ग्रोथ काइंड ऑफ माइंडसेट. ओके, तभी जाके हम नई नई चीजें सीख पाएंगे, नई नई चीजों को समझ पाएंगे.
Why I told you all those things? Because today we are going to understand these things in brief, very quickly. Number one is resume writing. क्योंकि आपका जो job पाने का जो सपना है या आपका जो काम करने का जो सपना है, ये सबसे पहले होता है, शुरू होता है आपके better resume writings. Okay? Then you are going to also learn about interview, the definitions of different kind of interviews, preparation for interview, how to prepare yourself for the interview, then dressing for the interview, arriving on time, that is the time management, check the competition, types of interviews which you are, we are going to learn, body language, communication, etc., etc. These things we are going to learn in today's session. But before that, there are careers in pharmacy. What careers are there? A pharmacist can work into a practice setting. Practice setting means कि जहां पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो. इट कुड बी अ कम्युनिटी, मींस जो आप रिटेल फार्मेसी जिसको बोलते हो, या हॉस्पिटल फार्मेसी आप बोल सकते हो, वहां पे काम कर सकते हो, या क्लिनिकल फार्मासिस्ट करके काम कर सकते हो. ओके, दूसरा जो सेटिंग है वो इंडस्ट्री है, जिसमें बहुत सारे लोग जाते हैं. उसमें आप प्रोडक्शन में जा सकते हो, क्वालिटी एश्योरेंस में जा सकते हो, R&D रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जा सकते हो, क्वालिटी कंट्रोल में जा सकते हो, पैकेजिंग में जा सकते हो, रेगुलेटरी अफेयर्स में जा सकते हो, सेल्स एंड मार्केटिंग में जा सकते हो. ओके, अदरवाइज यू कुड बिकम एन एकेडमिशियन. आप जो है तो फैकल्टी बन सकते हो, टीचिंग रिसर्च दोनों काम होते हैं उसमें. क्लिनिकल रिसर्च अ वेरी गुड यू नो फील्ड करंटली विच इज बूमिंग, और यू कैन गो इन टू रेगुलेटरी अफेयर्स विच इज अगेन अ गुड फील्ड एंड वर्ल्ड वाइड इट इज बूमिंग. तो ये सारी चीज़ों में से आप कोई एक जॉब कर सकते हो. बट बिफोर दैट, डूइंग दैट जॉब, यू शुड लर्न हाउ टू मेक अ गुड रेज्यूम, how to prepare yourself for the interview, and what should be your body language. Okay, now number one thing, resume. This particular word resume comes from the French word called resume, and it means it is the written compilation of your education, work experience, if you have credentials and accomplishments. अकम्पलिशमेंट्स बोलते हैं कि आपने लाइफ में अब तक क्या क्या किया है. जैसे आप सब फ्रेशर हो, और जनरली दो वर्ड होते हैं, कभी आपने CV भी सुना होगा, विच इज नोन एज करिकुलम विटाए, एंड देन देयर इज अनदर वर्ड कॉल्ड रिज्यूम. इंटरचेंजेबल है, बट रिज्यूमे जो है तो बहुत शॉर्ट होता है, कंसाइज होता है, एंड यूजुअली इट इज रिटन फॉर अ फ्रेशर और अ पर्सन हु इज हैविंग मिनिमम 2, 3, or 4, 5 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस. ओके, उनका बनता है रिज्यूम. जिनका इससे ज्यादा एक्सपीरियंस होता है, दे मेक CV, curriculum vitae, okay? आप लोगों का जो document तैयार होगा, which is going to be a resume, and this is the first document which is go in the hand of the interviewer. जो interviewer होते हैं, जो HR professionals होते हैं, जो भी company के लोग होते हैं, उनके पास जो पहला document आपका जाता है, वो होता है resume, okay? So this is the important piece of any job application, okay? Which you should understand. What is the difference between resume, biodata, and CV? As I have already explained it to you, resume is a short summary of your educational background and the accomplishment if you have. और आपकी जो अगर 2-3 साल की अगर life में आपने कुछ work किया है, तो उस वक्त आपका resume बनता है. CV जो है वो curriculum vitae होता है, वो long होता है, जिसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं. उसमें आपका जो है तो वो generally professionals की बनती है, जिनके 8 साल, 10 साल, 15 साल का जॉब हो जाता है, उसके बाद में उनके कुछ बहुत ज़्यादा जो है तो उनके पास में चीज़ें आ जाती हैं, एक्सपीरियंस आ जाता है, डिफरेंट पोजीशंस के ऊपर में काम करने के बाद में एक्सपीरियंस आ जाता है, रिसर्च पब्लिकेशन आ जाते हैं, कुछ अवार्ड्स उनको मिल जाते हैं. उसके अलावा जो है तो रिसर्च पब्लिकेशन होता है, बुक पब्लिकेशन होता है, या उनको अवार्ड्स मिलते हैं, रिकग्निशंस मिलते हैं, ये सारी जो चीज़ें होती हैं वो CV में आती हैं. देन कम्स बायोडाटा. बायोडाटा जनरली इंडिया में यूज़ होता था पहले, वो बायोडाटा रिज्यूम को ही बोलते थे, आज भी कई लोग बोलते हैं, बट बायोडाटा अब यूज़ नहीं होता है इंटरनेशनली. बायोडाटा जो वर्ड यूज़ होता है आज के दौर में, वो होता है सिर्फ और सिर्फ अ काइंड ऑफ बायोलॉजिकल डेटा, कि आपका नाम क्या है, आपके पापा का नाम क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप कितना कमाते हो, और आपका ब्लड ग्रुप क्या है, आपके बहन भाई कितने हैं, ये सब चीज़ें. और जनरली ये बनाया जाता है शादियों के लिए. ओके, सो वी डू नॉट हैव टू पे मच अटेंशन ऑन दोज थिंग्स. द थिंग विच वी आर गोइंग टू पे अटेंशन इज resume, and building resume is the most important thing which you are going to learn today. So I would request you ki agar aapke paas mein pen aur paper ho to aap log sab lekar baith jaye. Okay, usko likh le,
किस तरह से आपको रिज्यूम बनाना है। रिज्यूम आपका सॉफ्ट में ही बनेगा, कंप्यूटर के ऊपर में एमएस वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो होता है उसके ऊपर में आप बनाओगे। और यूजुअली लोग क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं। बहुत सारे लोग कॉपी पेस्ट मतलब कि वो कहीं ना कहीं से उठाएंगे और चिपका देंगे, राइट, विच इज़ अ वेरी बैड काइंड ऑफ थिंग विच नन ऑफ अस शुड डू। ओके, एंड यू शुड कॉन्सेंट्रेट ऑन मेकिंग योर ओन रेज्यूमे। यस, फॉर्मेट यू कैन चेक, फॉर्मेट जो है तो आप ले सकते हो, बट ऑलवेज रिमेंबर दैट अपना खुद का रेज्यूम खुद बनाओ। नंबर वन पॉइंट इज नो कॉपी एंड पेस्ट, बिल्ड योर पर्सनलाइज रेज्यूम। नेक्स्ट इज रेज्यूम शैल बी डिजाइंड कीपिंग इन माइंड द एम्प्लॉयर। देखिए आपका एम्प्लॉयर कौन है। ओके, आपका एम्प्लॉयर जो है क्या वो एक फार्मेसी है, कम्युनिटी फार्मेसी है, क्या वो एक हॉस्पिटल फार्मेसी है, क्या वो एक इंडस्ट्री है, और इंडस्ट्री में भी कौन सा डिपार्टमेंट है, क्या वो प्रोडक्शन है, क्या वो मार्केटिंग है, क्योंकि डिप्लोमा इन फार्मेसी के स्टूडेंट जनरली यही दो जगह पर जाते हैं, या तो प्रोडक्शन में जाएंगे या मार्केटिंग में जाएंगे। तो आपको वो चीज समझनी होगी, उसके हिसाब से आपको अपना रिज्यूम बनाना होगा। ओके, वो बात में आगे बताऊंगा। नेवर रिफर टू पर्सनल एडवांटेजेस, ओके, द जॉब वुड ब्रिंग यू, फाइन। देन चेक फॉर टाइपोग्राफिकल ग्रामर एंड स्पेलिंग एरर्स। जो स्पेलिंग एरर होती है, टाइपोग्राफिकल एरर्स होती है, ठीक है, ग्रामर होता है, कहाँ पे कॉमा देना है नहीं देना है, बाकी सारी जो चीजें हैं वो सारी चीजें आप चेक करिए अपने रेज्यूम में। क्यों? क्योंकि दिस इज द फर्स्ट डॉक्यूमेंट विच इज गोइंग टू गिव यू अ काइंड ऑफ एडवर्टीजमेंट। ये आपका एक तरह से एडवर्टीजमेंट है। जो भी एम्प्लॉयर, जिस भी एम्प्लॉयर के पास आपका रेज्यूम जाएगा, वो आपको रेज्यूम देख के ही समझ में आएगा उनको कि ये कैंडिडेट कैसा है। एंड यूजुअली द एचआर प्रोफेशनल्स या जिनके भी पास रेज्यूम जाता है, एक रेज्यूम नहीं जाता है, कईयों रेज्यूम जाते हैं, और वो एक मिनट से ज्यादा उसको टाइम नहीं देते हैं रेज्यूम को पढ़ने के लिए, राइट। सो दिस इज व्हाट योर रेज्यूम, उसमें सेक्शंस क्या क्या आते हैं। नंबर वन सेक्शन जो आता है हेडिंग। ओके, नाउ दिस हेडिंग शुड बी लाइक योर नेम, ओके, बोल्ड में। और जनरली हम जो फॉन्ट यूज करते हैं वो फॉन्ट होता है 16 का, 16 के फॉन्ट में आइदर टाइम्स न्यू रोमन और एरियल में आप लिखेंगे। जैसे मेरा यहाँ पे नाम लिखा हुआ है राहिल खान, ओके। देन यू शुड हैव अ मोबाइल नंबर, अ वैलिड मोबाइल नंबर ऑफ योर्स, जहाँ पे आपको जिसके थ्रू एम्प्लॉयर कॉन्टेक्ट करेगा। देन यू शुड हैव योर ईमेल एड्रेस, अ वैलिड ईमेल एड्रेस आपको देना चाहिए, और उसके बाद में एड्रेस कैन बी एडेड, ओके, आप अपना एड्रेस लगा सकते हो वहाँ पे, जो भी आपका होम पोस्टल एड्रेस है पिन कोड के साथ। और यहाँ पे आपका एक प्रोफेशनल सा फोटो आना चाहिए, ओके, पासपोर्ट साइज फोटो, प्रोफेशनल वाला, वो फोटो नहीं जो बहुत सारे बच्चे आजकल अपनी डीपी पे रखते हैं व्हाट्सएप की या फेसबुक या इंस्टाग्राम पे लगाते हैं। प्रोफेशनल फोटो आना चाहिए जिससे आपकी प्रोफेशनल आइडेंटिटी यू नो वो रिफ्लेक्ट, क्लियर। तो ये सबसे पहले हेडिंग में आएगा, सेक्शन वन होगा। देन कम्स सेक्शन टू, और वो होता है ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट, हायर मी। ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट कहता है हायर मी, हायर मी मतलब मुझे जॉब दीजिए, मुझे हायर करिए। और ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट के अंदर में जनरली जो चीज आती है वो ये होता है कि आप लाइफ में क्या करना चाहते हो, ओके। इट्स द पर्पस ऑफ द रिज्यूम ऑब्जेक्टिव टू कंडेंस एंड कम्युनिकेट द मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द रिज्यूम इन जस्ट अ फ्यू लाइन। बहुत छोटी एक या दो लाइन या तीन लाइन के अंदर में ये बताता है कि मैं क्या करना चाहता हूँ और मुझे ये जॉब क्यों चाहिए, ओके। फोकस ऑन हाउ यू वुड बेनिफिट द एम्प्लॉयर। ये ऑलवेज रिमेंबर करो कि आप जब ये स्टेटमेंट बनाओगे तो ये बात समझ में आना चाहिए कि आप ये फोकस करो कि आप एम्प्लॉयर को किस तरह से बेनिफिट देना चाहते हो, ओके, नॉट हाउ द एम्प्लॉयर वुड बेनिफिट यू। मतलब कि एम्प्लॉयर आपको किस तरह से बेनिफिट देगा, ये नहीं होना चाहिए आपका ऑब्जेक्टिव। जैसे बहुत सारे लोग हमने देखा है रिज्यूम पहले बनते थे, वो लिखते थे कि आई वुड लाइक टू हैव अ जॉब टू बिकम अ वेरी सक्सेसफुल पर्सन, डायरेक्ट ऐसे ही लिख देते थे, ओके। If you want to become a successful person, that is your goal. But how you are going to, you know, benefit the organization? आप organization को किस तरह से benefit दोगे? ये बात जानना बहुत जरूरी है। तो objective जब हम लिखते हैं second section में, तो वो होता है seeking a team-oriented environment that fosters professional development. अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो बंदा job के लिए बात कर रहा है, उसका बोलना ये है कि team-oriented environment, कि जहाँ पर लोगों के साथ में काम कर सकूं,
और जो मेरी प्रोफेशनल डेवलपमेंट सभी की एक साथ कर सके। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात निकल के सामने आ रही है, ये चीज को जो ऑब्जेक्टिव को जो लोग हैं, जो एम्प्लॉयर है, वो बहुत पसंद करते हैं, जैसे कि सीकिंग अ चैलेंजिंग पोजीशन विद पोटेंशियल फॉर ग्रोथ एंड एडवांसमेंट। ओके, एंड कीप इट कंसाइज, द बेस्ट रेज्यूम ऑब्जेक्टिव कंटेन अ डिजायर्ड जॉब टाइटल और टारगेट। कई बार जो है तो हमको कंसाइज रखना पड़ता है, और डिजायर्ड जो जॉब टाइटल है उसको भी आप टारगेट कर सकते हो। सीकिंग अ मार्केटिंग पोजीशन, ओके, सीकिंग अ सेल्स पोजीशन, सीकिंग अ प्रोडक्शन केमिस्ट पोजीशन, सीकिंग अ क्लिनिकल फार्मासिस्ट पोजीशन, इस तरह से। ओके, देन एग्जांपल्स जो गुड इसकी है, सीकिंग पोजीशन ऑफ अ फाइनेंशियल रिजल्ट यूटिलाइजिंग ओके एनालिटिकल एंड इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल्स फॉर डेवलपमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, इस तरह का जो है तो एक बनाया जा सकता है। टू वर्क एज अ ह्यूमन रिसोर्स स्पेशलिस्ट यूटिलाइजिंग बैकग्राउंड इन कस्टमर सर्विस, नॉलेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट लॉ एंड स्किल इन कॉन्फ्लिक्ट मीडिएशन। ये यहाँ पे लिखा हुआ है बंदे की जो पुरानी जो एक्सपीरियंस है या उसका जो नॉलेज है उसके हिसाब से यहाँ पे लिखे हुए हैं। ओके, देन जैसे मैंने बताया कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पोजिशन एट एक्स वाई जेड कंपनी विच विल रिक्वायर मी टू अप्लाई माई बिजनेस एजुकेशन एंड एच आर स्किल टू असिस्ट द कंपनी इन द अचीवमेंट ऑफ इट्स गोल्स। ये सारे के सारे एक बेटर रिज्यूम के ऑब्जेक्टिव के एग्जाम्पल्स। I will answer the queries. मैं आपका सेशन होने के बाद में आपकी सारी क्वेरीज लूंगा और सारी चीजें आपसे इंटरेक्ट करूंगा। जो पुअर ऑब्जेक्टिव होता है रिज्यूम का, बिकॉज सी दिस इज दी ओनली थिंग जो ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट होता है ना, ये एक ऐसी चीज होती है जो आपको खुद से बना के लिखनी है। बाकी तो आपका टेबुलर फॉर्म में आएगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, बाकी दूसरी चीजें, आपका नाम, आपके पापा का नाम, आपकी जो है तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और अचीवमेंट्स। ये चीज को बड़ा ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव सेक्शन सेकंड सेक्शन में आता है, और वहां पे ही जो एम्प्लॉयर है वो ये समझ जाता है कि ये बंदे का लैंग्वेज कैसा है, इसका नॉलेज कितना है, ओके, ये किस तरह से जो है तो काम करना चाहता है। पुअर ऑब्जेक्टिव जो होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं, टू ऑब्टेन अ पोजीशन एज सेल्स कोऑर्डिनेटर, ये बड़ा ही एक छोटा सा चीज दी हुई है। एन एंट्री लेवल मार्केटिंग रोल, टू ऑब्टेन अ पोजीशन एट मर्सिडीज, ये क्या है ना, ये बड़ी एक छोटी चीजें होती है जो सिर्फ ये बता रही है कि सेल्फिशनेस इंसान का, कि मेरे को सेल्स कोऑर्डिनेटर का पोजीशन चाहिए, फाइन, बट यहाँ पे ये चीज नहीं बताई जा रही है कि वो किस तरह से पोजीशन को बेनिफिट कर सकता है। नाउ कम्स द एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ओके, जो ये आप शुरू करोगे इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखना है। दैट मीन्स कि द हाइएस्ट क्वालिफिकेशन टू स्कूल क्वालिफिकेशन, मतलब कि आपका जो हाइएस्ट क्वालिफिकेशन होगा डिप्लोमा सेकेंड ईयर या डिप्लोमा इन फार्मेसी का जो भी आपका परसेंटेज आया है वो पहले आएगा। एक कॉलम में स्टार्ट ईयर टू एंड ईयर दीजिए, कि जैसे आपने 2019 में अपना डिप्लोमा इन फार्मेसी स्टार्ट किया है एंड 2020-21 में आप एंड कर रहे हो, ठीक है, आपका परसेंटेज कितना है सेकेंड ईयर में, ये आप लिखेंगे। उसके बाद में जो है तो अगर किसी ने पोस्ट ग्रेजुएट किया है तो पोस्ट ग्रेजुएशन, देन ग्रेजुएशन, डिप्लोमा आप कर रहे हो तो डिप्लोमा, उसके बाद में जो है तो आपका 12th, उसके बाद में आपका HSC। इस तरह से टेबुलर फॉर्म में आप अगर ये बनाओगे तो ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगा, और जितने भी जो फ्रेशर्स होते हैं, एंट्री लेवल पोजीशंस वाले लोग होते हैं, उनको इसी तरह से बनाना चाहिए। ओके, अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एक कॉलम में स्टार्ट ईयर टू एंड ईयर देना है, देन सेकेंड कॉलम में आपका डिग्री कौन सा है या डिप्लोमा है उसका नाम देना है, देन नेक्स्ट कम्स दी This is your percentage, okay? Then summary, internship, work experience, fine? अब जनरली जो बच्चे होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, उनको कोई वर्क एक्सपीरियंस तो नहीं होता है, बट स्टिल यू हैव इंटर्नशिप एक्सपीरियंस। जब आप सॉरी इंटरव्यू के लिए जाओगे, उससे पहले जब आप रिज्यूम बनाओगे, आप उससे पहले अपना इंटर्नशिप कंप्लीट कर चुके होंगे। जो 3 महीने का इंटर्नशिप होता है, जो MSDBT के द्वारा भी आपको करना जरूरी है, अदरवाइज आपका रजिस्ट्रेशन जो है तो फार्मासिस्ट का नहीं होता है, तो वो करना जरूरी है। वो इंटर्नशिप का जो डॉक्यूमेंट है वो भी आप उसके साथ में अटैच कर सकते हैं और वहां पे लिख भी सकते हैं, फाइन, दैट आई हैव दी इंटर्नशिप एक्सपीरियंस, मेरे पास इंटर्नशिप एक्सपीरियंस है
इन सो एंड सो मेडिकल एज ए फार्मासिस्ट, राइट। ये सारी चीजें हमको लिखना बहुत जरूरी है और ये जनरली क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आता है, मतलब कि जो सबसे अभी ताजा जो है वो पहले आएगा, उसके बाद वाला बाद में आएगा, उसके बाद वाला बाद में, उसके बाद वाला बाद। देन सेक्शन 5 कम्स दी विद दी अकॉम्प्लिशमेंट्स। नाउ अंडरस्टैंड, आपके पास में वर्क एक्सपीरियंस चाहे हो या ना हो, बट इंटर्नशिप होगी, एक्सपीरियंस आपके पास में, और उसके साथ में आपके पास में कोई ना कोई अकम्प्लिशमेंट या कोई ना कोई अचीवमेंट होगा। जैसे कि आप, हो सकता है कि आप कॉलेज टॉपर हो, ओके, वो आप इसमें बता सकते हैं। स्पोर्ट्स में आपके पास में कोई क्वालिफिकेशन हो वो बता सकते हो आप। आपने जो है तो कोई क्विज कॉम्पिटिशन में पार्ट किया है वो बता सकते हो आप। आपने जो है तो कोई पोस्टर प्रेजेंटेशन में पार्ट किया है वो बता सकते हैं आप। आपके पास में जो है तो कोई अदर स्किल्स आपने जो है तो हासिल की है, लाइक कोई कम्युनिकेशन स्किल्स का कोर्स किया है, सॉफ्ट स्किल्स का कोर्स किया है, सॉरी आपने कोई स्किल्स हासिल की है, पर्टिकुलर स्किल, वो सारी चीजें आप इसके अंदर में बता सकते हैं। आपको कोई अवार्ड मिला है, कोई मेडल मिला है, कोई सर्टिफिकेशन मिला है कॉलेज के जरिए या किसी और संस्था के जरिए, वो सारी चीजें आप इसमें लगा सकते हैं। बट ऐसा नहीं है कि आप वो चौथी क्लास पांचवी क्लास का एकदम बता दो, दसवीं क्लास में आपको कोई अकम्पलिशमेंट मिला है वो बता दो, ट्वेल्थ में आपको कोई चीज मिली है वो बता दो, उसके अलावा डिप्लोमा इन फार्मेसी में मिला है तो बहुत बढ़िया है वो बताइए, ओके। तीसरी चौथी पांचवी में मुझे सिंगिंग कॉम्पिटिशन में या पोइट्री कॉम्पिटिशन में या स्पीच कॉम्पिटिशन में थर्ड क्लास में मुझे कोई अवार्ड मिला था, वो बताना जरूरी नहीं है और वो बताना भी नहीं चाहिए, ओके, बिकॉज दैट दोज वेयर वेरी पास्ट एक्सपीरियंस फॉर यू। नया एक्सपीरियंस बताना बहुत जरूरी है, टेंथ ट्वेल्थ एंड डिप्लोमा, इसमें जो अगर आपको कुछ अकम्पलिशमेंट मिला है, कोई अचीवमेंट मिले हैं तो वो बताइए, वो बहुत जरूरी है। देन स्किल्स एंड स्ट्रेंथ, अब आपके पास में स्किल्स क्या है, जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल सर्टिफिकेशन इन फ्रेंच लैंग्वेज और बीइंग प्रोफिशिएंट इन सॉफ्ट स्किल सॉफ्टवेयर लाइक वर्ड, एक्सेल और फोटोशॉप। यहाँ पे आप अपनी स्किल्स डालिए कि आपके पास में क्या स्किल्स है, आपने कोई नई लैंग्वेज सीखी है या आपने जो है तो सॉफ्ट स्किल्स को लर्न किया है, ओके, या आपके पास में जो है तो कोई और सर्टिफिकेशन है, ये अगर कोई चीज है तो यहाँ पे अपनी स्किल्स को बताइए, ओके, जो भी आपके पास में स्किल्स है वो। देन कम्स पर्सनल डिटेल्स, इसके बाद में आती है आपकी पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में आप जो है तो अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिए, लैंडलाइन नंबर लिखिए, अल्टरनेट नंबर है वो मेंशन कर सकते हैं, नेशनलिटी है, परमानेंट एड्रेस है एंड करंट एड्रेस, दोनों में फर्क होता है, अंडरस्टैंड। परमानेंट एड्रेस वो होता है कि जिसमें आपका जैसे कि आधार कार्ड वगैरह है जो आपका बना हुआ है, राशन कार्ड, और जो करंट एड्रेस है तो वो ये होता है कि आपका जैसे आप बंबई में जॉब करने जा रहे हो, सब लोग रहने वाले मालेगांव के हो, अब आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो मालेगांव का है, बट जब आप मुंबई में जॉब करने जाओगे तो वहां का आपका कोई करंट एड्रेस है तो वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दिस इज द डिफरेंस, ये पर्सनल डिटेल में ये सारी चीजें जाती है। देन मैरिटल स्टेटस एंड फैमिली डिटेल्स मे बी और मे नॉट बी इंक्लूडेड, यहाँ पे बहुत सारी चीजें होती है आप लोगों के लिए तो अभी है ही नहीं, ओके। देन गिव गुड रेफरेंसेस, ओके, रेफरेंसेस देना बहुत जरूरी है, रेफरेंस, और वो भी ओनली ऑन डिमांड। अगर कोई एम्प्लॉयर रेफरेंस चाहता है तो वो दीजिए। रेफरेंस किसका दे सकते हैं आप, अपने कॉलेज के प्रिंसिपल का, अपने कॉलेज के एचओडी का, कोई सर का, ओके, या किसी शहर के नामचीन आदमी का जो आपको जानते हो, उन लोगों का रेफरेंस, या प्रीवियस कोई एम्प्लॉयर है अगर आप कहीं जॉब कर लोगे आगे उसके बाद तो उनका रेफरेंस आप दे सकते हो, लेकिन प्रोफेशनली ऐसा होना चाहिए कि वो कम्युनिटी में जाना जाना चाहिए, ओके। आपके कोई प्रोफेसर्स हैं, डीन हैं, एम्प्लॉयर्स हैं, फॉर्मर एम्प्लॉयर्स हैं, जो भी है उनको आप ये उनका रेफरेंस दे सकते हैं। देन आफ्टर कंप्लीटिंग दिस पर्टिकुलर रेज्यूमे ऑन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, आपको क्या करना है, आपको स्पॉट करना है एरर का, टाइपोज, मतलब कि टाइपोज कहते हैं जो टाइपिंग में एरर होती है उसको, स्पेलिंग एंड ग्रामेटिकल एरर्स, ये अगर कहीं पर आती है तो, लेस लैक ऑफ स्पेसिफिक्स, जैसे कि वर्ड इन ए रेस्टोरेंट, ओके। देन वन साइज फिट ऑल अप्रोच, व्हाई यू फिट इन ऑर्गेनाइजेशनल जूम, ओके, गोइंग ऑन टू लॉन्ग और कटिंग थिंग्स टू शॉर्ट, ये हमेशा याद रखिए कि बहुत छोटा भी रेज्यूम नहीं बनाना है और बहुत बड़ा भी रेज्यूम नहीं बनाना है, ओके। इनकरेक्ट कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो होती है इसके लिए डबल चेक करिए कि कहीं पर आपकी इन्फॉर्मेशन जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो गलत तो नहीं है। ये बहुत ही एक ऐसी चीज होती है क्योंकि उससे आपको कॉन्टैक्ट ही नहीं कर पाता एम्प्लॉयर। देन अ बैड ऑब्जेक्टिव, जैसे मैंने बताया कि जो ऑब्जेक्टिव होता है वो बहुत ही क्लियर कट होना चाहिए। एक्शन वर्ब नहीं होना चाहिए आपके रेज्यूम में ज्यादातर। रेज्यूम प्रेजेंटेशन जो होता है वो जनरली जो होता है वो बहुत अच्छा होना चाहिए और ब्लैक एंड व्हाइट में ही होना चाहिए। देन लिस्ट आउट हॉबीज केयरफुली, अगर आपको हॉबीज आप लिस्ट कर रहे हो तो उसको बड़ा केयरफुली लिस्ट करना चाहिए
कई लोग होते हैं, हमने देखा उनके रिज्यूम में दे राइट रीडिंग एंड राइटिंग. अब बहुत सारे लोग जो है तो वो रीडिंग एंड राइटिंग जो है तो कॉपी कर लेते हैं. नाउ लेट मी टेल यू, रीडिंग एंड राइटिंग अगर आपकी हॉबी है तो द एम्प्लॉयर कैन आस्क यू, द इंटरव्यूअर कैन आस्क यू कि व्हाट काइंड ऑफ रीडिंग डू यू डू. और आप अगर अपनी आरएम मेहता या यादव या जो है तो और भी आपकी बुक होगी ठीक है उसके नाम लेंगे निराली प्रकाशन वगैरह के, दैट इज नॉट गुड. ओके आप उसके अलावा क्या रीड करते हो अगर आपको पता है तो ही आप बोलिए. ओके इसलिए आपकी हॉबीज जो है तो बहुत केयरफुली लिखना जरूरी है. देन देयर शुड बी अ कवरिंग लेटर एंड दिस कवरिंग लेटर शुड हैव द टू मेक श्योर दैट योर रिज्यूम अराइव्स ऑन द डेस्क ऑफ द करेक्ट पर्सन. तो ये आप जो भी नाम है जो बंदे का जिसके नाम से आप भेज रहे हो उनके नाम से कवरिंग लेटर बनेगा टू मिस्टर सो एंड सो द एचआर मैनेजर ऑफ सो एंड सो कंपनी. ओके ये आप इस तरह से रेज्यूम लेटर बनाओगे और उसमें लिखोगे टू परस्यूट द पर्सन टू रीड योर रेज्यूम बाय शोइंग अ जॉब फिट एंड ऑर्गेनाइजेशनल फिट. ओके और वहां पे आप क्लियरली मेंशन करोगे कि आपकी क्या स्ट्रेंथ और क्या चीज है और आपने रेज्यूम इसके साथ अटैच किया है, मतलब कि आपका जो एम्प्लॉयर का जो अटेंशन है वो ड्रॉ करने के लिए कवरिंग लेटर लिखा जाता है. बेसिकली इसमें क्या क्या होती है, ग्रीटिंग्स होती है. ओके लाइक रिस्पेक्टेड सर. ओके ये ग्रीटिंग होगी वहां पे. ओपनिंग होती है, राइट अ पर्सनेबल इनवाइटिंग ओपनिंग पैराग्राफ. ओके उसके बाद में हुक करो उसको, स्किल्स बताओ और उसके बाद में क्लोजर करो और बाद में यूएस सिंसियरली आपका नाम लिखो. ठीक है सो आई होप यहां तक आपको रेज्यूम्स समझ में आ गया होगा कि रेज्यूम किस तरह से बनाना है और उसमें क्या क्या चीजें होती है. नंबर वन सेक्शन जो होता है उसमें वो होता है आपका नंबर वन सेक्शन इज योर दिस थिंग के उसके अंदर आपका आएगा सबसे पहले आपका हेडिंग आएगा आपके नाम के साथ में, उसके बाद में जो है तो ऑब्जेक्टिव आएगा हेडिंग में ही जो है तो आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स आएगी, देन आपका क्वालिफिकेशन वगैरह आएगा, देन आपकी जो है तो अवार्ड्स एंड अचीवमेंट ये सारी सारी चीजें जो है तो आपकी उससे पहले इंटर्नशिप ये सब चीजें आएगी. नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द इंटरव्यू. एज यू कैन सी देयर इज अ क्यू ऑफ पेंगुइन्स एंड दिस इज द क्यू ऑफ इंटरव्यू एज वेल व्हेन वी गो फॉर द इंटरव्यू. जब आप जॉब के लिए जाते हो रेज्यूम आपको जॉब नहीं दिलाएगा, ऑलवेज बात याद रखिए, रेज्यूम आपको इंटरव्यू तक पहुंचाने का एक बहुत बढ़िया रास्ता है, ये हमेशा याद रखना चाहिए हमको. रेज्यूम आपका जो होता है ये आपको इंटरव्यू के चेयर पे बैठा देगा. हाँ अगर आपने अच्छा रेज्यूम बनाया है, क्योंकि एक एम्प्लॉयर के पास में एक वक्त में एक नहीं कई सारे रेज्यूम्स आते हैं और उन कई सारे रेज्यूम्स में से जो वो शॉर्टलिस्ट करते हैं तो वो अगर सपोज किसी के पास 100 रेज्यूम आए हैं एक पोजीशन के लिए तो उसमें से वो 10 लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे. तो वो जो 10 लोग हैं उनमें आने के लिए आपको रेज्यूम सबसे पहले अच्छा बनाना होगा. उसके बाद में कम्स द जॉब इंटरव्यू. अ जॉब इंटरव्यू इज अ प्रोसेस इन विच अ पोटेंशियल एम्प्लॉई इज इवेल्युएटेड बाय एन एम्प्लॉयर. जो एम्प्लॉई होता है, जो भी आप जो स्टूडेंट्स हो जो जॉब सीकर है उनको इवेल्युएट किया जाता है जो एम्प्लॉयर है उनके जरिए कि क्या आप प्रैक्टिकली ये जॉब करने के लायक हो या नहीं. ओके सो वेरी वी शुड pay attention to it very carefully. I want you people to just pay attention to this video and you will understand. अच्छा आवाज आ रही है या नहीं आ रही है देना. So you're going on a job interview. Step 1. Delete Facebook. Done. Now I'm off. Off to become doctor. No, you gotta be qualified for the job you want. But I want to be a doctor. Then you gotta go to school for like 14 more years. Be qualified. Think about your last job interview. Thank you, Sky High Air Tours. You will not regret hiring me. Start! Hooray! Not again! Crap. But
Let's assume you know what you're doing, and you're qualified for the job you want. And get set! Get your resume set! Here is mine! No, this is 30 pages long. Make it one page and keep it simple. Got it! A good resume has your background info and skills, but don't put in everything. No one cares if you were prom king. Unless your job interviews for prom king. Here is resume! No, you wrote this in crayon! But you said keep it simple! A good resume has to be presentable. Got it! That means no typos, and easy to read, but not too easy to read. Don't just write Hodor over and over again, unless you're applying for a job carrying around a little psychic kid with no legs. Here is resume. There are no typos, and it is easy to read. This just says my name is Mario. But I have no background or skills. Just print out my resume and put your name on it. Got it. For the record, you should never do that. But we never get through this video otherwise. It's time to go to your interview. Just follow the four B's. Well, I'd like the Beatles. Get back in the shower. The four B's. Number one, be clean. Mario smelled real bad, so I had him take a shower. And now we can go to his job interview clean, confident, and prepared. Okay, I've got my resume. I took a shower. What am I forgetting? He forgot the second B. Be clothed. I am wearing clothes. Wear appropriate clothes, like a suit or something. And be on time. That's the third B. What are you doing here? Isn't your interview happening right now? Is it? And the final B. Be polite. I can do that. And say thank you when it's over. Got it. I must say, my good sir, it smells like a cat died in here. Would you care to say grace before I begin my lunch? Your toupee is quite impressive. Wherever did you get it, Mrs. Wilkinson-ton? Goodbye. Don't forget, say thank you. Thank you. Congratulations! By some miracle, your new job liked you. Now, go back for your second interview. Nope! I did so well on my first interview, I don't have to! No, no matter how well you did, if you don't show up for your second interview, you won't get the job. No, I'm going to take a me day. But you have no job! What is that supposed to mean? That means every day is a you day. Oh, stop judging me! Congratulations, you got the job! I got the job! Now what? Now you get to go back in your suit and never say anything inappropriate for 8 to 12 hours a day, every day, for the rest of your life. Or, at least until you're too old to enjoy all the money you made. Screw that! Where you going? I'm going to the dumpster to find something to eat. So I guess you may have enjoyed this particular video. And this video was just to give you some fun activity as well. और यहाँ पे आपको ये समझाने की भी कोशिश की गई है कि आपने पूरा वीडियो देख के समझ गए होंगे कि आपको किस तरह से इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर होना चाहिए. ओके, इंटरव्यूज जो है तो बहुत टाइप के होते हैं. इट कुड बी आइदर पर्सनल इंटरव्यू, इट कुड बी जनरली जो वन टू वन इंटरव्यू होता है पर्सनल इंटरव्यू वो तो होता ही है. उसके अलावा ग्रुप डिस्कशन होते हैं, टेलीफोनिक इंटरव्यू होता है, उसके अलावा जो है तो पैनल डिस्कशन होते हैं, बहुत सारे टाइप के इंटरव्यूज होते हैं. पर जो मोस्ट प्रोमिनेंट होता है वो होता है वन टू वन इंटरव्यू. और इंटरव्यू किसी भी तरह का हो, आजकल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी इंटरव्यू हो रहे हैं, आज से नहीं कई ज़माने से हो रहा है ये भी. टेलीफोनिक होता है पहले, उसके बाद में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंटरव्यू होता है. जिस तरह का भी इंटरव्यू हो, यू शुड अंडरस्टैंड कि आपको क्या क्या प्रिपेयर करना है. अब आपका रेज्यूम तो बन गया, अब आपने जो है तो ये जानना है कि जो कंपनी में आप अप्लाई करने वाले हो वो कंपनी कैसी है. रिसर्च द कंपनी, नंबर वन थिंग. जो कंपनी के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस कंपनी को रिसर्च करो कि आपकी कंपनी कितनी पुरानी है, उस कंपनी का इस्टेब्लिशमेंट कब का है, उस कंपनी के प्रोडक्ट कौन कौन से हैं, वो कंपनी कितनी सक्सेसफुल है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा. ओके, देन शेयर एग्जांपल्स ऑफ अचीवमेंट्स. ओके, कि वो कंपनी के कौन कौन से अचीवमेंट्स हैं. फाइन, कि जैसे कि वो कंपनी ने जो है तो कितने साल में कितने टर्नओवर कर लिया है, या कितने साल में कितने प्रोडक्ट्स उसने सेल करने शुरू कर दिए हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा. ओके, then describe the situation, the task, the action you took and the results you of your action. Assemble relevant information beforehand. आप लोग आपने आपके खुद के अचीवमेंट, आपके टास्क, ये सब चीज़ें आपको समझना चाहिए. एक तो कंपनी के बारे में रिसर्च करनी है, दूसरी अपने अचीवमेंट्स और चीज़ों को याद रखना है. ठीक है,
कि आपके कौन कौन से अचीवमेंट है, आपने कौन कौन से आजकल आजकल टास्क किए हैं और उसका रिजल्ट क्या क्या आया है। देन जितना भी इंफॉर्मेशन है वो बिफोर हैंड रखना बहुत जरूरी है, मतलब कि आपके पास पहले से होना चाहिए। री रीड योर रेज्यूम एंड द जॉब एज अ रिफ्रेशर। ओके, कि जॉब जो है, जॉब वाले क्या चाहते हैं, उसका जॉब का क्या क्या रिक्वायरमेंट है, और आपने जो रेज्यूम बनाया है वो आपको रीड करना बहुत जरूरी है। बिकॉज जब रेज्यूम उनके हाथ में होगा, वो रेज्यूम में से पूछेंगे आपसे कि आपका आपका ये क्वालिफिकेशन आपने ये ईयर में लिया था। अगर वो गलत ईयर हुआ तो वो आपको जो है तो वहीं पर समझ जाएंगे कि इन्होंने ये गलती की है। ओके, देन चेक योर सेल्फ इन अ फुल लेंथ मिरर बिफोर द इंटरव्यू। यू शुड चेक योर सेल्फ इन अ फुल मिरर। फुल मिरर का मतलब होता है कि पूरे के पूरे एक जो लंबा मिरर है जिसमें आपका एक फुल आपकी जो छवि है वो दिख कर आए, कि आप हेड टू टो कैसे दिख रहे हो, बाल आपके बिखरे हुए तो नहीं है, ओके, आप क्लीन शेव हो या नहीं हो, आपके जो कपड़े हैं वो बराबर है या नहीं है, हम उसके बारे में भी बात करेंगे कि आपको कपड़े किस तरह के पहनने चाहिए, आपके शूज कैसे हैं, ईच एंड एवरी थिंग, राइट। सो ये सब चीजें देखना बहुत जरूरी है। देन प्रिपेयर क्या क्या करना है आपको, रिहर्सिंग फॉर द इंटरव्यू, रिहर्स करो। जैसे कि जनरल जो क्वेश्चन होते हैं हम वो डिस्कस करेंगे अभी, कि कौन कौन से जनरल क्वेश्चन होते हैं जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन जो आता है वो ज्यादातर एचआर पूछते हैं, टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ। ओके, अब ये जो क्वेश्चन है अगर उन्होंने पूछा है इंग्लिश में, अब यहाँ पर जैसे मैं बात कर रहा हूँ, मैं बहुत सारी चीज़ें आपको हिंदी में बता रहा हूँ, कुछ चीज़ें इंग्लिश में भी बोल रहा हूँ, उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है तो इंग्लिश लैंग्वेज को अडेप्ट नहीं कर पाए हैं अभी तक। हालांकि हमारा जो सिलेबस है, चाहे आपने 2 साल का डी फॉर्म कर रहे हो, उसके बाद में 4 साल का बी फॉर्म करोगे, उसके बाद में एम फॉर्म कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, जो भी आप करो, आपका सिलेबस इंग्लिश में दिया हुआ है। आपने जो भले ही उर्दू मीडियम से या हिंदी मीडियम से स्टडी की हो 12th तक, मगर उसमें भी काफ़ी सारे वर्ड उर्दू हिंदी इंग्लिश के हैं, और एक चूंकि कॉमन लैंग्वेज बन चुकी है इंग्लिश, तो कंपनीज में, कॉरपोरेट्स में, हर जगह पर इंग्लिश को थोड़ा प्रेफरेंस दिया जाता है, क्योंकि कामकाज सारा इंग्लिश में होता है, रिटन भी और वर्बल भी। तो इसीलिए कुछ चीज़ें इंग्लिश में सीख लेना बहुत ज़रूरी है, और जो बेसिक चीज़ें हैं वो इंग्लिश में बोलनी आनी चाहिए। जैसे कि टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ, तो बहुत ही क्लियर टोन में, क्लियरली क्रिस्प वर्ड्स में आपको जो है तो ये बोलनी आना चाहिए, दैट माय नेम इज सो एंड सो, आई बिलोंग्स टू दिस प्लेस, आई हैव डन दिस दिस दिस, दिस इज माय क्वालिफिकेशन, एटसेट्रा एटसेट्रा, जो आपको बोलना है इन फ्यू लाइंस। तो ये होना बहुत जरूरी है। देन आइडेंटिफाई एनी गैप्स इन योर डिलीवरी एंड आंसरिंग टेक्निक। लाइक कि आपका अगर कहीं आप फंबल तो नहीं मार रहे हो, कि मैं आई एम ये होता है फंबलिंग। ओके, आप अगर ज्यादा फंबलिंग कर रहे हो तो वो बहुत गलत हो सकता है इन एट द टाइम ऑफ योर इंटरव्यू। ओके, देन रिहर्स विद अ रियल पर्सन। सो दिस वाज वी वर टॉकिंग अबाउट टू रिसर्च द कंपनी, दैट वाज अवर फर्स्ट थिंग। एंड सेकंड थिंग इज, पहले तो हमने देखा कि रिहर्स करना है, दूसरा है कि कंपनी के बारे में रिसर्च करना है, कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में, उसके अचीवमेंट्स के बारे में, ईच एंड एवरी थिंग ऑफ द कंपनी वी हैव टू स्टडी। ओके, उसके बारे में आपको रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कंपनी की रिसर्च हो गई, देन कम्स ड्रेसिंग। सी दिस काइंड ऑफ टेक्निकल ग्लिचेस है ना, जैसे आते हैं, कभी नेटवर्क चला गया, कभी कुछ हो गया, यहाँ पे हमको बड़ा अडेप्टेबल हो जाना पड़ता है। कई लोग होते हैं बड़े परेशान हो जाते हैं, और मैंने देखा है, चाहे वो प्रेजेंटेशन दे रहे हो या कुछ कर रहे हो, यू हैव टू बी यू नो वेल अक्वाइंटेड विद द थिंग्स, कि जहाँ पे जिस तरह से आप काम करने वाले हो वहाँ पे कुछ ना कुछ ग्लिचेस आएंगे। अब ये टेक्निकल ग्लिचेस विच आर नॉट इन योर हैंड, उसका आप कंट्रोल नहीं कर सकते, बट यू कैन कंट्रोल योर ओन सेल्फ, कि मैं इन टेक्निकल ग्लिचेस के बीच में अपना संयम ना खो दूँ। ओके, दैट वॉज एन अनदर लेसन टू ऑल ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच। नाउ कम बैक टू द पॉइंट, दैट इज ड्रेसिंग, हाउ यू शुड ड्रेस। ये फोटो जो मैंने लगाया वो सिर्फ इसलिए लगाया क्योंकि ये फैशन को बताता है एक तरह के। ये जनरली जो है तो आपने कुछ फैशन मैगजीन या कहीं और इस तरह के देखे होंगे, जो फैशन के आर्टिस्ट होते हैं, मॉडल्स होते हैं, वो इस तरह के कुछ कपड़े पहनते हैं। बट हमको जो जॉब है वो जनरली हम किसी भी जॉब के लिए जाए, वेदर इट इज फॉर अ ब्लू कलर जॉब और फॉर अ वाइट कलर जॉब, अ क्रिएटिव रोल और अ बिजनेस रोल, किसी भी तरह का रोल हो, आपका जो जनरल कंसेंसस होना चाहिए अमंग्स द रिक्रूटर्स वो एक जैसा होना चाहिए, ठीक है। और जो जनरल रिक्रूटर किसी भी तरह के होते हैं, चाहे वो एक अच्छी फार्मेसी की चेन हो, चाहे वो एक कॉरपोरेट हॉस्पिटल हो, चाहे वो जो है तो एक इंडस्ट्री हो, उन सब का कंसेंसस एक ही है जनरली, कि आप किसी भी टाइप के जॉब के लिए जाओ, आपका ड्रेसिंग जो है वो प्रॉपर होना चाहिए, फाइन, जब आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, फाइन। और वो ड्रेसिंग कैसा होना चाहिए उसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे,
और बात करेंगे। जो बेस्ट ट्रेसिंग है इंटरव्यू के लिए फॉर बॉयज, और बॉयज आई एम टॉकिंग, ओके, गर्ल्स के लिए भी हम बात करेंगे। बॉयज के लिए अगर वो पैंट शर्ट पहनते हैं तो वाइट शर्ट एंड ब्लैक ट्राउजर इज द बेस्ट ऑप्शन विद अ क्रिस्प टाई, ओके, मैचिंग टाई उसके साथ होनी चाहिए, अगर आप लगाते हो तो वो बहुत बढ़िया नजर आता है। और इसके अलावा इफ यू डोंट वांट टू वेयर वाइट देन यू कैन गो फॉर एन स्काई ब्लू। स्काई ब्लू कलर जो होता है ये बहुत ही बढ़िया कलर होता है, बट डोंट गो फॉर ब्लैक। ब्लैक ब्लैक कलर की शर्ट मत पहनो, रेड कलर का शर्ट मत पहनो, ग्रीन, येलो, मजेंटा, पिंक, डोंट वेयर दीज काइंड ऑफ कलर्स बॉयज, ओके। वेयर अ क्रिस्प शर्ट एंड ट्राउजर जो प्रेस किया हुआ हो, अच्छे से आयरन हो, ओके, उसके ऊपर में किसी किस्म का दाग धब्बा ना हो, वो मैला ना दिख रहा हो, ठीक है, साफ हो। उसके अलावा टाई जो है आपकी प्रॉपरली नॉटेड होनी चाहिए। उसके बाद में अगर आप पेन रख रहे हो उसके बारे में भी बात करूंगा। पेन जो है तो एक अच्छा सा पेन दिखना चाहिए, इस सेलो सेलो ग्रिपर वगैरह वो पेन नहीं होना चाहिए, थोड़ा एक टच बटन का अगर पेन ले सकते हैं, 15-20 रुपए का आता है जनरली इसका जेटर का पेन, वो आप जेब में रख लीजिए, ठीक है। उसके अलावा जो है तो अपने ऊपर फ्रंट पॉकेट में ज़्यादा चीज़ें नहीं रखिए, सिर्फ एक पेन रखो, ओके, उसके अलावा कुछ मत रखो। बहुत सारे लोगों की आदत होती है वो जेब ऊपर वाले पॉकेट में जेब के जो है ना बहुत सारा कुछ कैश रख देंगे, बहुत सारे डॉक्यूमेंट रख देंगे, दैट इज़ योर होमली हैबिट, डोंट डू इट इन द टाइम ऑफ इंटरव्यू। या आप जॉब करने जा रहे हो तो वहाँ भी ये ना करें आप, तो बेटर होता है, ओके। आपके घड़ी हो है अगर तो डोंट वेयर दोज चेन वॉचेस, ओके, हम भी पहनते हैं बट अब हमारा टाइम चला गया, अलग हो गया। वेयर अ लेदर बेल्ट वॉच, लेदर बेल्ट वॉच एंड वेयर इट फॉर दैट, सर वहाँ जाके थोड़ा देखिए, उस तरह से जो है तो सिंपल वॉच पहनिए आप, वो ज़्यादा बेटर होता है। बेल्ट पहन रहे हैं जो कलर का शूज़ पहन रहे हो उस कलर का बेल्ट पहनिए। जनरली मैंने जो ड्रेसिंग आपको बताई है इस कलर के ड्रेसिंग के साथ में फॉर्मल शूज़ जो होते हैं ब्लैक शूज़ वो पहनिए, लेदर शूज़ पहनिए, ओके। ये जो आजकल बहुत सारे ऊटपटांग टाइप के शूज़ होते हैं वो अच्छे नहीं होते हैं, लेस वाले शूज़ हैं तो बहुत ठीक है, लेकिन अगर आप विदाउट लेसेस भी पहन रहे हैं उसमें भी फॉर्मल शूज़ आते हैं जो आपका जो है तो काफ़ी पैर कवर करते हैं। देन वेयर अ बेल्ट मैचिंग टू दैट, और सिंपल बेल्ट पहनिए एकदम, जो बड़े बक्कल वाले बेल्ट होते हैं, अजीब से बेल्ट होते हैं डिज़ाइनर, वो ना पहने आप। किसी टाइप का नाम लिखा हो लाइक MK, माइकल कोर्स और VL, लुई वॉइटन और यू नो GG, गुची वगैरह, चैनल, इस टाइप के आप ना पहने तो बेटर है, सिंपल बक्कल वाला बेल्ट पहने, ओके। और जो है तो जनरल अपना कंसाइंसेस अच्छा रखे और साफ सुथरे बन के जाए। इसी तरह के इससे गर्ल्स का है यहाँ पे तो सॉरी जो फोटो है इसमें स्कर्ट एंड ये दिया हुआ है, दैट इज ऑल्सो अ डिसेंट ड्रेस बट फॉर दी वेस्टर्नर्स एंड फॉर अदर पीपल। आई नो यू पीपल आर हियर फ्रॉम मालेगांव या जहाँ के लोग हैं हम लोग, सभी लोग, हम लोग जनरली इस तरह की ड्रेस नहीं पहनते, बट अगर हम दूसरा भी ड्रेस पहन रहे हैं, अगर आप बुरका नहीं पहन रहे तो ज़्यादा झगमग वाला ड्रेस ना पहने गर्ल्स, ओके, बहुत सोबर एंड यू नो सॉफ्ट टाइप के जो कपड़े होते हैं वो पहने, ओके, लाइक शलवार कमीज़ अगर पहन रहे हैं आप, अगर आप बुरका नहीं पहनते हैं तो आप जो है तो मतलब उसमें जो होता है टिकली वाले मोती वाले वो वर्क के कपड़े ना पहने इंटरव्यू के लिए, सिंपल ड्रेसेस पहने, प्रिंटेड पहन सकते हैं बट स्टिल वो अगर प्लेन हो तो ज़्यादा बेटर है, ओके, और ज़्यादा लाउड ना हो वो, उसके कलर जो है तो ज़्यादा लाउड ना हो, बिकॉज गर्ल्स लाउड कलर पहनती है, दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू। उसका कलर भी आप कंसाइज रखिए, आप वाइट पहन लीजिए, वाइट एंड ब्लैक पहन लीजिए, आप जो है तो पिंक या स्काई ब्लू इस टाइप के कलर्स पहन सकते हैं, ग्रे पहन सकते हैं, बट डोंट गो फॉर रेड, डोंट गो फॉर मजेंटा, डोंट गो फॉर यू नो पिंक पहन सकते हैं आप, बट सोबर पिंक पहनिए, ओके। उसके अलावा इस टाइप के ड्रेसिंग कलर्स जो है तो बहुत असेंशियल है लड़कियों को भी समझना। ज्वेलरी ज़्यादा नहीं पहननी चाहिए, ओके, बिकॉज हमारे माशरे में लड़कियाँ जो है तो बहुत सारी ज्वेलरी पहनती है, बट वो ज्वेलरी जो है तो इट इज़ फॉर एन स्पेसिफिक ओकेजन। यू कैन वेयर ज्वेलरी, ओके, इट इज़न्ट लाइक दैट यू कांट वेयर द ज्वेलरी, यू कैन वेयर अ रिंग, यू कैन वेयर अ कपल ऑफ यू नो दिस इज कॉल्ड द बैंगल्स, बट नॉट दोज चमक धमक वाला बैंगल, एक या दो चूड़ी वाला पहन सकते हैं आप मेटालिक, वो ठीक है। उसके अलावा ब्रेसलेट आप लोग पहन सकते हैं, वो ठीक है। चैन गले में एक बारीक सी चैन होती है, उसमें कोई पेंडेंट है वो चलेगा, बट बहुत ज़्यादा लाउड फैशन करना इज हानिकारक, ओके। हील्स वगैरह उसको देख लो, आपका शूज़ कैसे हैं, उसके मैचिंग हो रहे हैं कपड़ों के साथ नहीं हो रहे, दैट यू शुड अंडरस्टैंड।
Then comes the time management. So there was the dressing. मैंने आपको पहले बताया resume कैसे बनाना है, उसके बाद में आपको मैंने बताया कि किस तरह से आपको interview के लिए prepare करना है. Then I have to explain it to you that how should you should dress. Okay. Then I am explaining it to you time management. Always remember के this is the Eisenhower matrix of time management. Eisenhower was one of the great scholar and he was the president of US as well. वो जनरल थे उससे पहले यूएस की आर्मी में एंड देयर ही एक्चुअली इन्वेंटेड दिस आइजनहावर मैट्रिक्स और आइजनहावर विंडो भी हम इसको कहते हैं. इसमें इन्होंने बताया कि किस तरह से टाइम को यू कैन मैनेज अकॉर्डिंग टू योर प्रायोरिटीज. ओके, जैसे कि इम्पॉर्टेंट एंड अर्जेंट. इंपॉर्टेंट एंड अर्जेंट का मतलब ये होता है कि जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो काम करना ही है. ओके, लेट मी टेल यू, आपका इस वक्त जहाँ पर बैठ के इस चीज़ को सुनना और समझना इंपॉर्टेंट भी है, अर्जेंट भी है. क्यों इम्पॉर्टेंट? इसलिए क्योंकि ये लाइफ में आपको आगे जाके काम देगा. अर्जेंट क्यों है? क्योंकि ये 10-15 मिनट के बाद में खत्म हो जाएगा, इसके बाद में ये चीज़ नहीं मिलेगी. ओके, जो लोग यही सुनते सुनते अपना व्हाट्सएप चला रहे होंगे, साइड में देख रहे होंगे या कुछ और काम कर रहे होंगे, दैट इज गोइंग टू बी यू नो वेरी हानिकारक. ओके, देन मैनेज ये कर सकते हैं हम. ओके, फोकस होता है अगर इम्पॉर्टेंट है बट नॉट अर्जेंट है, यहाँ पे आप दूसरे कामों पर भी फोकस कर सकते हैं. देन अर्जेंट बट नॉट इम्पॉर्टेंट, ये तीसरी कैटेगरी होती है काम की, कि बहुत ज़्यादा अर्जेंट नहीं है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, तो इसको आप अवॉइड कर सकते हो. जैसे अभी इस वक्त फेसबुक की पोस्ट चेक करना या इस वक्त जो है तो व्हाट्सएप पे अपना डीपी देखना या इंस्टाग्राम की रील्स देखना, ये ना ही अर्जेंट है ना ही इम्पॉर्टेंट है, इसको आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हो. फाइन, लिमिट कर सकते हो आप टाइम वेस्टिंग एक्टिविटीज़ को, लाइक जैसे कि नॉट इम्पॉर्टेंट नॉट अर्जेंट, ना ही तो वो इम्पॉर्टेंट है और ना ही अर्जेंट है. ठीक है, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि कोई वेब सीरीज देखना. ओके, अर्दगुल गाजी बहुत चल रहा था बीच में, उससे पहले जो है तो गो आई नो यू नो गेम ऑफ थ्रोन्स इज देयर एंड देर आर सो मैनी थिंग्स, क्योंकि लॉकडाउन ने बहुत कुछ लोगों को इस चीज़ों में डाल दिया है. सो हाँ, बेला चाओ इज गोइंग ऑन. सो बट यू शुड, यू कैन अवॉइड इट, दिस इज अ टाइम वेस्टिंग एक्टिविटीज. सो आपके लिए ना ही तो ये इंपॉर्टेंट है ना ही अर्जेंट है. इस वक्त आपके लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है आपकी पढ़ाई, आपके लिए ये स्किल्स सीखना. ओके, और किस तरह से सर्वाइव करना है, किस तरह से अपने आप को डेवलप करना है, ये आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है ये फाइनल ईयर ऑफ डिप्लोमा इन फार्मेसी में. देन एज आई हैव मेंशन कि टाइम मैनेजमेंट आप करोगे बराबर से तो यू कैन अराइव ऑन टाइम. कभी भी इंटरव्यू के लिए टाइम पर पहुंचिए. 10 मिनट पहले पहुंचना, 15 मिनट पहले पहुंचना इज वेरी असेंशियल. ओके, ये असेंशियल है, नॉट गुड. गुड तो है बट ये असेंशियल ही है. मैं हमेशा कहता हूँ कि 15 मिनट पहले पहुंचिए आप, क्योंकि होता है ना कहीं आपका जहाँ इंटरव्यू है वो यहाँ से कहीं दूर हो सकता है. ओके, वहाँ जाने आने के लिए आपको टाइम लगेगा. ओके, वहाँ पहुँचने के लिए आपको एनर्जी लगेगी. आपको हो सकता है चल के जाना हो, बस में जाना हो या किसी और चीज़ के लिए जाना है. अब वहाँ जाने से बाद में अपने आप को देख लीजिए कि मैं आपके कपड़े बराबर है या नहीं है, आपकी हाथ में जो डॉक्यूमेंट है वो चीज़ बराबर है या नहीं है, आप सही एड्रेस पे पहुँच रहे हो या नहीं पहुँच रहे हो. ठीक है, इसीलिए 15-20 मिनट पहले पहुँचना बहुत ज़रूरी है. एक घंटा पहले पहुँचने की भी ज़रूरत नहीं है और 5 मिनट बाद कभी नहीं पहुँचना है, टाइम पर से पहले ही पहुँचना है. ओके, तो इसीलिए ये याद रखिए आप कि हमेशा अपने इंटरव्यू पे अपने टाइम से पहले पहुँच जाए आप. क्योंकि आजकल क्या होता है, मैं जब ये तो हायर लोगों को हम जब ट्रेनिंग देते हैं लाइक कॉर्पोरेट्स, व्हेन आई यूज्ड टू गिव द ट्रेनिंग टू द कॉर्पोरेट पीपल जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं या फिर जो ये कर रहे हैं, उनको हम बताते हैं कि किस तरह से जो उनका इंटरव्यू है वो एक्चुअली अराइवल जो उनका गेट पे होता है ना कंपनी के, आजकल तब से चालू हो जाता है, समझे. उससे पहले भी चालू होता है, वो भी मैं आपको बताऊँगा. क्योंकि वो क्या होता है, आजकल बड़ी बड़ी कंपनीज के पास में एचआर टीम बहुत बड़ी है, जो ह्यूमन रिसोर्स की टीम है वो बहुत बड़ी है, तो वो है ना आपके पोस्ट भी चेक करते हैं सकते हैं, फेसबुक इंस्टाग्राम वो सब आपको वो जगह पे ढूंढ सकते हैं और वहाँ पे वो चेक कर सकते हैं कि आपको स्पेसिफिक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी या कोई एक स्पेसिफिक आपका कोई ऐसा आइडियोलॉजी तो नहीं है या आप कुछ ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व तो नहीं हो कि जिसकी वजह से इनकी कंपनी को नुकसान होगा. तो ऑलवेज रिमेंबर इट कि आपका फेसबुक वगैरह जो है वो बहुत क्लीन रखें आप, ठीक है. और उसके अलावा जब आप वहाँ पर पहुँचते हो तो वो टाइम पे आपका इंटरव्यू कैसे चालू हो जाता है गेट पे आने से, क्योंकि आज हर जगह सीसीटीवी कैमराज लगा है, तो आप किस तरह से एंटर होते हो, बिकॉज वी हैव गिवन इट सो मेनी एग्जांपल, मैं दे चुका हूँ और देख भी चुका हूँ कि एंटर जैसे ही हम गेट में होते हैं ना सीसीटीवी कैमरा होता है, आप किस तरह से एंटर हो रहे हो,
how you are talking to the receptionist or to the office boy. आप किस तरह से ऑफिस बॉय या रिसेप्शनिस्ट से बात कर रहे हो, वहां से आपका जजमेंट चालू हो जाता है क्योंकि वहां पे सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है. ओके, उसके बाद में आप किस तरह से बैठ रहे हो. ठीक है, बहुत सारे लोग होते हैं ना, वो पैर पे पैर उल्टे डाल के या आड़े तेड़े तरीके से इस तरह से सोफे पे बैठ जाएंगे और वो इंटरव्यूअर आपको देख रहा है, तो वो बॉडी लैंग्वेज में आती है वो चीज़ें कि आपको किस तरह से बैठना चाहिए. तो मैं ये बता रहा हूँ आपको कि वहां से आपका टाइम शुरू हो जाता है. देन चेक आउट द कॉम्पिटिशन. जब आप वहाँ पे जा रहे हो तो पहले तो ये देखिए कि कितने लोग हैं. ओके, कितने लोगों ने अप्लाई किया है. हाउ डू यू रेट कंपेयर टू देम, कि वो दूसरे लोगों से आप कितने बेटर हो. देन व्हाट आर देयर क्वालिफिकेशन एंड एक्सपर्ट एक्सपीरियंसेस, कि उनके एक्सपीरियंस कितना है और आपका एक्सपीरियंस कितना है. आस्क देम इफ दे नो एनी अदर कंपनी लुकिंग फॉर पीपल. ठीक है, आप उनसे और ये पूछ सकते हो कि और भी ऐसी जगह है कि कहीं मैं अप्लाई कर सकता हूँ, बट बहुत ही क्वाइट एंड मैनरफुल लैंग्वेज में जितने लोग बैठे होंगे. ठीक है, और उनको अपना कंपटीशन समझो लेकिन उनसे डरो मत. कई लोग होते हैं कि वो उनको बेटर दिखने वाले लोग लगते हैं या वो बहुत ज़्यादा अच्छे से बात कर रहे हैं, तो हम लोग क्या है ना कि जाने के बाद इंटरव्यू में जाने के बाद वहाँ पे डिप्रेस हो जाते हैं कि नाउ आई एम नथिंग. यू शुड नॉट डू ऑल काइंड ऑफ थिंग्स. डिप्रेस होने की जरूरत नहीं है, एंड दिस इज जस्ट एन इंटरव्यू. इंटरव्यू अच्छे से फेस कीजिए. ओवर कॉन्फिडेंस से फेस नहीं करना है और अंडर कॉन्फिडेंस से भी फेस नहीं करना है, कॉन्फिडेंट वे में फेस करना है. ओके, और उसके बाद में जो भी होता है, वेदर यू गेट द जॉब और नॉट गेट द जॉब, बट स्टिल यू गेट द एक्सपीरियंस कि मैंने आपने इंटरव्यू किस तरह से दिया और किस तरह से किया. जैसे मैंने बताया कि टाइप्स ऑफ इंटरव्यू होते हैं, बिहेवियरल इंटरव्यू होते हैं, स्ट्रेस इंटरव्यू होते हैं, फोन इंटरव्यू होते हैं, फोन पे इंटरव्यू लिया जाता है, टेक्निकल इंटरव्यू होते हैं. टेक्निकल इंटरव्यू में आपसे जो भी टेक्निकल टास्क है वो करवाया जाता है. जैसे कि अगर आप फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए जा रहे हो तो वो आपको कहेगा कि भाई चलो एक पेशेंट से बात करके देखो, पेशेंट की काउंसिलिंग करके देखो, एक प्रिस्क्रिप्शन रीड करके देखो, मे बी पॉसिबल. अगर आप प्रोडक्शन के लिए जा रहे हो तो वो आपको देखेगा कि भाई यहाँ से बताओ मेरे को, ये कैलकुलेशन करके बताओ कि इतना केजी ड्रग बना टैबलेट बनानी है तो इसमें कितना इसका कैलकुलेशन आएगा. या अगर आप सेल्स एंड मार्केटिंग के लिए जा रहे हो तो वो आपको बोलेगा कि आई एम द डॉक्टर, नाउ सेल मी अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ प्रोडक्ट. ओके, प्रमोट मी, नॉट सेल. डॉक्टर को हम सेल नहीं कर सकते, प्रमोट मी. तो ये आप ये हो जाता है, ये टेक्निकल राउंड है. टीचिंग के लिए जा रहे हो तो वो आपको लेक्चर देने के लिए कह सकते हैं. फाइन, सो डिफरेंट जो है तो ये टेक्निकल राउंड्स हो सकते हैं, टेक्निकल राउंड ऑफ इंटरव्यू. देन ग्रुप इंटरव्यू, जहाँ पे आपके साथ में और भी लोग होंगे और वहाँ पर भी एक पैनल होगा, वो आपका ग्रुप इंटरव्यू कर सकते हैं. पैनल इंटरव्यू होते हैं जहाँ पे एक पैनल बैठेगा और आप अकेले रहोगे. ठीक है, आप अकेले हो और एक पूरा का पूरा पैनल बैठा है. ग्रुप इंटरव्यू में ये होता है कि जो इंटरव्यूअर है, एक या दो जो भी होते हैं, वो एक ग्रुप को पूरा का पूरा डिस्कशन वगैरह देते हैं और वो ग्रुप के साथ इंटरव्यू लेते हैं. ओके, पैनल इंटरव्यू में ये होता है जनरली कि पैनल पूरा बैठता है और वहाँ पे आप जो है तो एक इंटरव्यू देने वाले होते हैं. ओके, देन रोल प्लेस कैन बी देयर. रोल प्लेस होते हैं कि जिसमें आपको कुछ एक काम करने को कहेंगे और उस तरह से काम करके बताना है. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरव्यू. पर्सनल इंटरव्यू जो मैंने मेन आपको बताया कि यही ज़्यादातर आपके लिए मानी रखता है और ज़्यादातर होता है, ये फेस टू फेस इंटरव्यू होता है और इसमें आपको जज करना बड़ा आसान होता है इंटरव्यूअर के लिए, जिसको हम फेस टू फेस इंटरव्यू कहते हैं या इंडिविजुअल इंटरव्यू भी कहते हैं इसको, या पर्सनल इंटरव्यू भी कहते हैं. ओके, इसमें एक अकेला जो कैंडिडेट होता है वो एम्प्लॉयर के या जो एचआर मैनेजर है उनके सामने होता है और उनको जज किया जाता है. ठीक है, बाद में बिहेवियरल इंटरव्यूज एंड ऑल आर देयर. सो आई होप आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल विद दोज थिंग्स बिकॉज ऑफ द टाइम कॉन्स्ट्रेंट. देन देयर इज बॉडी लैंग्वेज विच इज़ वेरी असेंशियल. ये आपका जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, ये यहाँ पे मैंने आपको जो ड्रेसिंग बताया, उसके अलावा आपका जो टाइम मैनेजमेंट बताया, उसके साथ में बॉडी लैंग्वेज ये बहुत असेंशियल है टू अंडरस्टैंड वंस पर्सनैलिटी. आपका जो कम्युनिकेशन होता है ना, वो ओनली 60% जो है, 7% जो होता है वो आप क्या बात बोल रहे हो वर्ड्स के थ्रू ना, वो होता है. जो 93% होता है ये आपका बॉडी लैंग्वेज होता है. दैट मीन्स हाउ यू आर रिप्रेजेंटिंग इट, आप किस तरह से बात कर रहे हो, आपके एक्शन क्या है. ओके, आप किस तरह से बैठे हो, आप किस तरह से खड़े हो. ओके, आपके फेशियल एक्सप्रेशंस कैसे हैं. ओके, अभी मैं कह रहा हूं कि मैं गुस्सा नहीं हूं, क्या मैं गुस्सा दिख रहा हूं, क्या कहेगा कोई, एनीवन, क्या मैं गुस्से में दिख रहा था या नहीं दिख रहा था, चैट में बताइए यस और नो. Yes, है ना, टू मच. ओके, अब मैं पूछ रहा हूं क्या मैं गुस्से में हूं, क्या मैं आपको गुस्से में लग रहा हूं, अभी बताइए क्या मैं गुस्से में लग रहा था,
दो चीजें हैं, दोनों वर्ड सेम थे, क्या मैं गुस्से में हूं, क्या मैं गुस्से में हूं, क्या मैं गुस्से में हूं, है ना, दोनों में कितना अंतर है, आपने समझा, सेम वर्ड है, द वर्ड इज सेम बट माय बॉडी लैंग्वेज रिप्रेजेंटेड इट इन अ डिफरेंट वे। तो जब आप इंटरव्यू देने जाते हो ना, वहां पर भी ऐसे होता है, अगर आपको इंटरव्यूअर की बातों से तकलीफ हो रही है, आप अगर इरिटेट फील कर रहे हो, तो वहां पे कई लोग होते हैं गुस्से में भी आ जाते हैं, कई लोग यू नो सहम जाते हैं, जी सर उनका गला सूखने लगता है, ऐसे ऐसे गल्प करते हैं बाबू, जी सर सर लेट मी सर आई एम फंबलिंग, डोंट डू इट, ओके, दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू टू प्रैक्टिस, टू रिहर्स, ओके, बी कॉन्फिडेंट, नोबडी इज गोइंग टू हैंग यू, आपको कोई सूली पे नहीं लटकाने वाला है, सो वी हैव टू बी यू नो इन अ वेरी डिफरेंट मैनर इन टू दिस। सो बॉडी लैंग्वेज के लिए हैंडशेक जो होता है वो बड़ा फर्म होना चाहिए, एंड यूजुअली जब आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो हैंडशेक आपका खुद आप प्रेजेंट मत करो, सामने वाले को हैंडशेक देने दो, क्योंकि आप हाथ मिलाने जाओगे, हो सकता है जो इंटरव्यूअर है वो लेडी हो, एचआर में ज़्यादातर लेडीज होती है, वो कंफर्टेबल फील ना करे, ओके, टू अंडरस्टैंड इट, ओके, और अगर कोई हाथ मिला रहा है आपसे तो बड़ा फर्म हैंडशेक होना चाहिए। अब आप देखिए यहाँ पे हाउ द ऑड वन इज डिफरेंट, इस पिक्चर में ही देखकर आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी, हु इज लुकिंग कॉन्फिडेंट, हु इज लुकिंग कॉन्फिडेंट, ये तो मैंने सर्कल मार दिया वहां पे, कौन दिख रहा है, इस फोटो में देखिए आप कि सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट कौन दिख रहा है, जिसको सर्कल किया है वो कॉन्फिडेंट दिख रही है लेडी, यस और नो, फैसल जी प्लीज आंसर करिए बच्चों का, यस आ रहा है क्या या नो आ रहा है, यस आ रहा है, यस, वेरी गुड, वेरी गुड, गुड ऑब्जर्वेशन, बिकॉज सी व्हाट हैपेंस, आप बाकी के लोगों में देखोगे एक तो नर्वस दिख रहा है उसमें से, ठीक है, वो बैठा हुआ है जो इस तरफ देख रहा है, वो कहीं और देख रहा है, डिस्ट्रैक्टेड है, एक लेडी कहीं और देख रही है वो भी डिस्ट्रैक्टेड है, एक लेडी जो है वो दूसरी लेडी को देख रही है, क्यों, क्योंकि हो सकता है वो उसका रेज्यूम देख रही हो या उसका कॉन्फिडेंस देख के उसको जलन हो रही है या वो एग्रेशन फील कर रही हो, सो दैट इज द लुक हियर इन दिस वन पर्टिकुलर पिक्चर ऑफ इंटरव्यू, यू कैन एनालाइज कि आपको इंटरव्यू में किस तरह से बैठना है और किस तरह से अपना बॉडी पोस्चर रखना है, ओके, ये बड़ा ढूंढ के मैंने निकाला था ये पिक्चर, बहुत सारी फोटोज को देख देख कर उनको करके और उसके बाद में इसको निकाल के सर्कल करके आई हैव टेकन इट, ये लिया हुआ इंटरनेट से ही है बट इसको बड़ा ढूंढना पड़ा था मुझे, क्योंकि इसमें एक ही पिक्चर में अलग अलग बॉडी लैंग्वेजेस को है ना वी कैन अंडरस्टैंड एंड दैट टू वेरी इजीली, गुड आई कॉन्टैक्ट होना चाहिए बॉडी लैंग्वेज में एंड देयर शुड बी अ स्माइल ऑन योर फेस, नॉट लाइक दैट, शुड बी अ स्माइलिंग फेस, माय आईज आर स्माइलिंग, ओके आई हैव अ स्माइलिंग फेस बट मैं कोई लाफिंग फेस नहीं है, नो डोंट डू लाइक दिस, इट शुड बी ना वेरी पोलाइट स्माइल, ओके लाइक दिस, फाइन, बहुत सारे लोग होते हैं ना जब वो हंसते हैं तो ऐसा लगता है कि मतलब तूफान आ रहा है कहीं, तो वैसा वाला भी नहीं होना चाहिए, यू शुड स्माइल इन अ पोलाइट वे एंड ओपन बॉडी लैंग्वेज होना चाहिए, ऐसा कई लोग होते हैं ना बैठ के ऐसे बैठ जाते हैं, कई लोग ऐसे बैठते हैं, चलो ऐसे बैठते हैं, कई लोग ऐसे बैठते हैं, फिर कई लोग जो तो ऐसे बैठते हैं, ओके लाइक दिस, आप पहले तो हाथ बांधने का तरीका, हाथ बांध रहे, अगर मेरे हाथ दिख रहे हैं आपको, अगर मैं बता दूं बॉडी लैंग्वेज को, बिकॉज ये सारी एक्टिविटी है ना, मैं जब भी कोई सेशन फिजिकली देते हैं हम तो बड़ा लोगों को बताते हैं, वो अच्छा भी लगता है, बच्चों को मज़ा भी आता है और समझने को भी मिलता है, बट यहाँ पे मैं करके बताऊंगा, जैसे कि अब मैं ये बैठा हूँ, क्या लग रहा है मेरी बॉडी लैंग्वेज से, कोई बताएगा, फैसल जी कोई आंसर आ रहा है, जेठालाल, या ऐसे हो सकता है कि मैं कोई एक ऐसा बहुत ही कमजोर आदमी दिख रहा हूँ या लाचार दिख रहा हूँ, जनरली ऐसे हाथ करके, अब मेरा ये स्टाइल देखिए आप, क्या लग रहा है, स्टूडेंट्स आंसर फिर करिए, ये मैं ऐसे हाथ बांध रहा हूँ, अंडर प्रेशर, नहीं नहीं अभी देखो ना,
मेरे चेहरे को भी देखो, कॉन्फिडेंट में भी एग्रेशन, ओके। कई सारे लोग होते हैं वो एग्रेशन में भी हाथ ऐसे बांध लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ये आता है एग्रेशन, ओके। और कई लोग जो होते हैं वो अपने आप को जब लो कॉन्फिडेंट फील करते हैं तब भी वो इस तरह से हाथ बांध लेते हैं, और बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में भी लोग हाथ बांध लेते हैं। तो हाथ बांधने की जरूरत ही नहीं है, जब आप इंटरव्यू में जा रहे हो तो अपने हाथ इस तरह से रखिए, सिंपल। या तो उसको इस तरह नीचे बांध लीजिए या हाथ सामने रखिए, या फाइल या कोई पेपर है तो उसको पकड़ कर बैठ जाइए, दैट्स इट, ओके। ये देखिए, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं बताने लायक, जैसे मैं आपको कैसे बताऊँ, यहाँ पर उंगलियाँ आप देख रहे हो, ये बंदे का हाथ, तो ये इसने कुछ हाथ इस तरह से बांधे हैं कि ये जो है ना ये कुछ परेशान लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये नर्वस लग रही है ये लड़की, ये हाथों से, ठीक है। यहाँ पे इनका कॉन्फिडेंस दिख रहा है क्योंकि उन्होंने चीज़ों को पकड़ा है और बराबर तरीके से पकड़ा है। सो दिस इज द थिंग, राइट। उसके बाद में बहुत ज़्यादा एरेक्ट होने की जरूरत नहीं। कई लोग है ना बड़े ऐसे हो जाते हैं एकदम, और सांस भी नहीं ली जाती उनसे, मतलब ऐसे कॉन्फिडेंस आ गया जैसे उनमें, ऐसे करके बैठ गए, अब उससे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, उससे आपकी सांस रुक रही है, लाइक दिस इन अ नॉर्मल वे, ओके। बहुत ज़्यादा बॉडी को एरेक्ट करने की या ये करने की भी जरूरत नहीं होती है, और ब्रीथ डीपली, ओके, ईजीली, फाइन। सो ये जो सब चीज़ें होती है, अगर आपको कुछ लग रहा है, आपका गला सूख रहा है, तो यू कैन आस्क फॉर अ ग्लास ऑफ वाटर, देन प्रैक्टिस योर हैंडशेक। जैसे मैंने बताया कि हैंडशेक फर्म होना चाहिए, लाइक दिस, द हैंड विच आई एम गिविंग लाइक दिस, ऐसे पकड़ो उसको, हल्का सा मिलाओ और छोड़ दो, ओके। सो दिस इज अ फर्म हैंडशेक। सो दैट वॉज द बॉडी लैंग्वेज एज वेल। नाउ एंजॉय द वीडियो, and this will going to end the discussion. I guess voice nahi aa raha hoga na, let me share the sound. Abhi voice aa raha hai kya? Agar aa raha hai to mujhe bata dena. Nahi abhi to nahi aa raha, nahi abhi to band hai, ab batana. Yes, voice is coming. When you enter an interview, it only takes a few seconds for your interviewer to form their opinion of you. Throughout your meeting, it's important to keep in mind that an interview is not long enough to really get to know someone. As a result, your body language in that first meeting is a key indicator of your personality for your interviewer, and they're relying on the nonverbal cues you send to make their assessment of you. To be sure that you're sending the right signals, avoid these body language behaviors. Many people often don't realize when they have a seemingly bored or unapproachable expression on their face. As a result, be mindful of how you're responding to your interviewer and put in extra effort to be sure that your attitude is portrayed in your facial expressions. Never underestimate the power of a smile. Your handshake is commonly evaluated by interviewers, and it can say a lot about your temperament. While a weak handshake may imply that you're a more passive person, a handshake that's too strong may prove that you're too aggressive. To show assertiveness, keep your handshake firm and brief. When your arms are crossed, it can give the impression that you're too tense or closed off. By opening your arms to the side or placing them in your lap, it will appear that you're more willing to engage in a conversation with your interviewer. While it's a common habit, slouching makes you appear unengaged or simply lazy. To prove that you're interested and ready to work hard, pay extra attention to your posture and be sure that you're sitting as tall as possible. Additionally, you can sit forward in your chair to show that you're absorbed in the discussion. If you're unable to keep eye contact with your interviewer or glance around the room too often, it can imply that you're bored or that you aren't listening. By keeping a consistent, focused gaze on your interviewer, you can show them that you're paying close attention and that you understand what they're communicating to you. Throughout the interview, letting your mind wander may result in unintended fidgeting. Signals like scratching your head or checking your watch can make you appear anxious and uninterested. If you're prone to subconscious fidgeting, try to channel your energy into hand gestures that show your passion and interest in the subject. I hope you have learned something as well as enjoyed the video. That was the video for, you know, body language mein kis tarah se hona chahiye, kis tarah se handshake hona chahiye, kis tarah se baithna chahiye. Jo wahi baatein maine jo batayi, wo bhi aapko video ke zariye maine aapko samjha di.
दैट्स व्हाट द थिंग इज, यू नो, ऑडियो विजुअल्स, ऑडियो विजुअल जब ये लर्निंग होती है ये भी बहुत ईजी होती है. उसके अलावा पहले जैसे एक्शन करके बता रहा हूँ, ये काइनेस्थेटिक होती है, ये करने से भी आदमी बहुत जल्दी सीखता है. दैट्स व्हाई आई एक्सप्लेन्ड इट टू यू व्हाट इज द लर्निंग ट्रायंगल इज एंड व्हाई वी शुड फोकस ऑन ऑल द लर्निंग एस्पेक्ट्स. ओके, एज ए स्टूडेंट, एज अ ट्रेनर, एज अ टीचर, मैं यही चीजों को हर जगह बताता हूँ. देन कम्युनिकेशन इज समथिंग यू नो विच इज वेरी असेंशियल. आपका बॉडी लैंग्वेज जितना असेंशियल है, आपका कम्युनिकेशन भी उतना ही असेंशियल है. नाउ अंडरस्टैंड दिस पार्ट, दैट कम्युनिकेशन इज अबाउट नॉट ओनली अबाउट द फ्लुएंसी इन वन पर्टिकुलर लैंग्वेज, दैट इज इंग्लिश. जरूरी नहीं है कि आप इंग्लिश में ही बहुत अच्छे से बहुत अच्छी बात कर रहे हो. ये जरूरी इसलिए है इंग्लिश में बात करना क्योंकि कुछ चीजें इंग्लिश में आनी चाहिए, क्योंकि एक कॉमन लैंग्वेज बन चुका है इंटरनेशनली इंग्लिश. और उसके अलावा आपका सिलेबस और हर एक चीज इंग्लिश में, बट आप जिस भी लैंग्वेज में बात कर रहे हो आप फंबल ना करो. ओके, नाउ इफ यू आर टॉकिंग इन अ मैनर, अभी मैं ऐसे बात करो, आई एम, यू नो, योर टॉक वेरी लेस, आई एम टॉकिंग टू यू, यू शुड नॉट हैव दी ये आपके पास, यू शुड हैव नो जार्गन्स. दिस इज समथिंग इन विच यू नो द पर्सन हु इज एक्सप्लेनिंग हु इज नॉट कम्फर्टेबल एट ऑल. जो खुद आदमी बताना वाला है वो ना खुद कंफर्टेबल है, ना जो सुनने वाले हैं वो खुद कंफर्टेबल है. तो ये बहुत जरूरी है आपको समझना कि अपने कम्युनिकेशन को बराबर कर ले. फाइन, यू शुड अंडरस्टैंड दैट हाउ टू फोकस ऑन योर वर्बल कम्युनिकेशन एज वेल एज योर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका पोस्चर, आप किस तरह से बैठे हो, आपके जेस्चर्स, आपके जो फेशियल जेस्चर्स होते हैं, आपके हैंड की मूवमेंट्स. ओके, अभी मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ और बार बार ऐसे ऐसे कर रहा हूँ. ओके, दैट इज समथिंग यू नो विच इज वेरी ताता थैया काइंड ऑफ अ थिंग, विच इज नॉट एट ऑल असेंशियल व्हेन व्हाइल यू आर गिविंग इंटरव्यू. मेरे हाथ जो है तो सिंपल यहाँ होने चाहिए. हाँ, मैं बोल सकता हूँ सर, व्हेन आई वॉज देयर आई गॉट देयर. बहुत ज्यादा फिजेट करने की या बहुत ज्यादा हाथ बताने की जरूरत नहीं है. यहाँ पे मुझे इसलिए जरूरत है बिकॉज आई एम द ट्रेनर ओवर हियर. मैं अपने हाथ ऐसे ऐसे कर सकता हूँ, बट यू आर नॉट द ट्रेनर. तो मैं यहाँ पे हाथों के जरिए कुछ बताना चाह रहा हूँ आपको. फाइन, लाइक दिस, लिसन केयरफुल टू टू द इंटरव्यूअर्स क्वेश्चन. कम्युनिकेशन इज यू नो 70% इज ऑल अबाउट लिसनिंग, नॉट अबाउट हियरिंग. आई एम, मार्क माई वर्ड्स, मैं जो बोल रहा हूँ, हियरिंग नहीं, लिसनिंग. सुनते सब है, समझते कम है. बात अगर समझी होगी तो समझ जाएगी सबको. बहुत सारे लोग सुनते हैं मगर समझते बहुत कम लोग हैं. तो यही होता है सुनना और समझने में फर्क, हियरिंग एंड लिसनिंग. सो लिसनिंग इज एन आर्ट. जब हम कोई बोल रहा है तो उसको बैठ के गौर से सुने, ये जो कम्युनिकेशन है ना वो मोर देन 50% ये पूरा कर देती है. आपने अगर सामने वाले को समझ गए वो किस तरह से बोल रहा है, उसकी लैंग्वेज क्या है, उनका टोन क्या है, उसके हाव भाव क्या है, उससे समझ में आ जाएगा आपको कि सामने वाला क्या चाह रहा है. फिर उसका आंसर आप बराबर दे सकते हैं. ओके, इन अ वेरी पोलाइट लैंग्वेज. ओके, एंड डू नॉट यूज द जार्गन्स. जार्गन्स होते हैं जनरली जो एक पर्टिकुलर फील्ड के सोफिस्टिकेटेड वर्ड्स होते हैं, वो तभी यूज करो जब जरूरी है. ओके, लाइक फार्माकोडायनामिक्स, सिंपल वर्ड है ये तो, लेकिन ये फार्मेसी का सिंपल वर्ड है. ओके, दिस इज नॉट द वेरी सिंपल वर्ड एनीवेयर एल्स. एचआर को ये चीज से मतलब नहीं है, वो टेक्निकल वाला पूछेगा बंदा. फाइन, तो ये चीज का ध्यान रखना चाहिए. सो दिस इज हाउ द कम्युनिकेशन गोज. इंटरव्यू कम्युनिकेशन, अ गुड हैंडशेक जैसे मैंने बताया, प्रोनाउंस द इंटरव्यूअर्स नेम. इंटरव्यूअर का नाम अगर पता है तो अच्छे से प्रोनाउंस करिए, अदरवाइज सर या मैडम करके बुलाइए. प्रॉपरली गेट द इंटरव्यू टू डू अ लॉट. ओके, जो इंटरव्यूअर है उसको ज्यादा काम करने दो, उसको पूछने दो, उसको समझने दो, उसको ज्यादा थिंकिंग करने दो. आप अपनी थिंकिंग अपने पास रखो, आप सिर्फ ये समझो कि आपको क्या बोलना है. मेंटेन गुड आई कॉन्टैक्ट विद इंटरव्यूअर. जो इंटरव्यूअर है उनसे गुड आई कॉन्टैक्ट रखिए, स्माइलिंग फेस रखिए, कॉन्फिडेंट लेके रखिए पोस्चर अपना. और उसके अलावा मिरर योर इंटरव्यूअर्स बॉडी लैंग्वेज. जैसे इंटरव्यूअर बैठा है वैसे बैठिए आप. ओके, मतलब आमने सामने. ओके, अभी इंटरव्यूअर ऐसा बैठा है, आप ही ऐसे करके बैठ गए. हाँ सर, समझ रहा हूँ आपकी बात. नहीं सर, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ. बोलो आप. मैं सुन रहा हूँ सर, आई एम लिसनिंग. ये आपका जो है ना, आपकी उदारता बता रहा है, आपका जो है तो बड़ा ये अनोइंग काइंड ऑफ एटीट्यूड बता रहा है ये. फाइन, विच इज वेरी अनोइंग. जो आदमी बात कर रहा है आपसे
आपको उसकी तरफ देख के बात करनी चाहिए, ना कि कहीं और देखकर बात करनी चाहिए. ओके, देन शो एंथुजियाज्म, मगर एंथुजियाज्म भी कंट्रोल में शो करो. ऐसा भी ऐसा, ये सर, यस सर आई नो, यस सर आई, दिस आंसर आई नो सर, ये तो कल ही पढ़ा था सर मैंने. ऐसे नहीं, बिकॉज दिस इज गोइंग टू शो योर वीकनेसेस. ओके, ये आपका बहुत ही एक वीकनेस बता रहा है, इतना एंथुजियाज्म शो करने की जरूरत नहीं. एंथुजियाज्म, यस सर आई नो दिस आंसर, दैट्स इट. Yes, sir, I know this answer. Listen carefully to the interviewer's question and ask the interviewer questions when the opportunity arises. Interviewer se question tabhi poochho jab opportunity aaye, ya wo khud kahe ki now you can ask me certain question. To aap pooch sakte ho, yes sir, mera working hour kitna hoga, kitne baje se kitne baje tak hoga, wo baad mein aap pooch sakte ho, magar usse pehle hi poochna shuru na kare. Dealing with the nerves, maine bataya jaise ki nervous ho jate hain kai log, badi dikkat aati hai unko. कि कोई उल्टा सीधा क्वेश्चन पूछ लिया, तो प्लीज टेल मी, टेल हिम कि सर कैन आई पास दिस क्वेश्चन, सर मुझे नहीं समझ में आ रहा है ये क्वेश्चन, कैन आई पास दिस पोलाइटली सर, प्लीज यू कैन यू आस्क नेक्स्ट क्वेश्चन, तरीके से. ओके, नर्वस मत हो, ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी है. क्लोजिंग द इंटरव्यू फॉर्मली हैंडशेक करिए उनसे, गुड बाय कहिए और गुड इंप्रेशन छोड़िए. भले ही हो सकता है आपको आज यहाँ जॉब ना मिले, कल मिल जाए, मगर उनसे बदतमीजी से या इस तरह से बात ना करें, ठीक है. देन these things are not zaruri, I am okay, you are not okay, this is something a behavioral window by my own self, ye maine khud banayi hai, matlab pad pad ke hi banayi hai, lekin ek banayi hai, to isme bhi humka jana bahut zaruri nahi hai. There is a summary, conclusion for the, ye ki aapko company ke bare mein janna zaruri hai. Conclusion, final tips hai that you should know the company, confirm important details jo hai wo company ke bare mein pata kar lo, switch off your mobile ya usko silent mode pe rakh lo. नो वेट फिश हैंडशेक, जो आपके हाथ में पसीना नहीं आना चाहिए. आस्क क्वेश्चन जब जरूरी हो, बॉडी लैंग्वेज को ध्यान में रखें, जॉब ऑफर क्या है उसको ध्यान में रखें. एंड हियर आई कंक्लूड माय सेशन विथ अ थैंक यू. सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, एनीथिंग यू कैन आस्क मी. यस, थैंक यू सर फॉर सच अ वंडरफुल सेशन. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट द पार्टिसिपेंट्स टू प्लीज आस्क देयर क्वेश्चन. If you want to speak, then I can allow you. Please raise your hand. Or if you want to ask a question, then put in a chat box. अगर कोई बोलना चाहता है, तो मैं allow कर सकता हूँ. आप हाथ से raise कर सकते हैं. जैसे कई लोग hand raise कर रहे थे. अगर किसी का कोई question होगा, तो Mr. Faisal from AMP side, he is going to आपको जो है तो unmute कर देंगे. आप जो है तो question अपना पूछ सकते हो. Mic unmute करके. Fine. Go ahead, come on, ask me some question कि आपको क्या लगता है body language, soft skill या किसी भी चीज के बारे में. Sir, there is a one question during the session from Mohit. How to handle rejection? How to handle rejection? Okay, ठीक है, एक question. और कोई? And there is another question that what are the different designation in which we can seek employment? Fine, ठीक है. From that. पहला question जो rejection है. देखिए, मैंने ये चीज पहले ही आपको क्लियर कर दी और मेरे वीडियोस में भी उसी तरह से मैंने आपको बताया है कि रिजेक्शन इज समथिंग व्हिच इज यू कैन द वर्ल्ड सेज एट टेक इट एज अ फेलियर. फेलियर का एक टाइप है रिजेक्शन, और कुछ नहीं है. ठीक है, अब जरूरी नहीं है कि आप आज अगर रिजेक्ट हुए हो तो आप कल भी रिजेक्ट ही होगे. ओके, फेलियर है. यू नो वाज थॉमस आइवा एडिसन, क्या किया था थॉमस आइवा एडिसन ने, कोई चैट बॉक्स में लिख सकता है. एडिसन ने क्या बनाया था? नो वन, बल्ब, लाइट बल्ब है ना. उसने ये बताया था कि मेरे को उसका जब स्टेटमेंट आया तो मिस्टर थॉमस आइवा एडिसन द ग्रेट रिसर्चर साइंटिस्ट द इन्वेंशन उन्होंने किया था. उन्होंने ये बताया दैट देर आर 99,999 methods I have learned by which you cannot produce a bulb. उनसे जब किसी ने पूछा कि आपका एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कि आपको क्या एक्सपीरियंस आया आपका लाइट बल्ब बनाने के लिए, जब आपने लाइट बल्ब बनाया तो आपका एक्सपीरियंस सबसे बड़ा क्या है, सो ही सेड कि मुझे 9,999 ऐसे तरीके पता है जिनसे बल्ब बन ही नहीं सकता. ये मेरा एक्सपीरियंस है. एक तरीका पता है जिससे बल्ब बन सकता है,
बाकी 9999 ऐसे तरीके पता है जिससे ये चीज हो ही नहीं सकती. सो दिस इज समथिंग 9999 बार नहीं बन सकता, मतलब उतने मर्तबा वो बंदे को रिजेक्शन मिला, फेलियर मिला, बट ही नेवर स्टेड. ओके, रिजेक्शन फेलियर हमको है ना बड़े बचपन से ही हमारी सोसाइटी में ये चीज आजकल नहीं पहले से भी यही चीज सिखाई जाती है कि मार्क्स लाओ, पास हो, पास हो, पास हो. हर जगह पास होंगे, कहीं ना कहीं इंसान तो फेल होगा. ओके, इंसान को बचपन से ही फेलियर का मजा आना चाहिए. अगर कोई बच्चा फेल हो रहा है तो उसको ऐसे मत बोलो फेल हो गया, अरे तू ये नहीं कर पाया, अरे साइकिल नहीं चला पाया, अरे गाड़ी नहीं चला पाया. डोंट हैव दीस काइंड ऑफ थिंग्स इन योर माइंड. ओके, चीजों को सीखना सीखो. फेल होते हैं तो हम और बेटर कर सकते हैं, ये चीज सीखो कि किस वजह से फेल हुए. ओके, रिजेक्शन हुआ है तो ये देखो कि क्या आपका रिज्यूम प्रॉपर था या नहीं था, दोबारा अच्छे से अप्लाई करो. क्या आप इंटरव्यू में गए, किस तरह से आपने बातचीत की, क्या आपका बॉडी लैंग्वेज कैसा था, आपके ड्रेसअप कैसे किया आपने, आपके जेस्चर कैसे थे, आपका वॉइस कैसा था, आपका कम्युनिकेशन कैसा था, ईच एंड एवरीथिंग. इफ यू डोंट फील कि वो बराबर नहीं था, उसको करेक्ट कर लो वो सारी चीजों को. नेक्स्ट टाइम यू विल गेट दी सक्सेस. सो डोंट फील कि रिजेक्शन आपको रोक सकता है. रिजेक्शन नहीं रोक सकता आपको. ओके, आपको रोकता क्या है पता है? रिजेक्शन आपको नहीं रोकता, आपको आप खुद रोकते हो. अगर उस रिजेक्शन को आपने दिमाग में बैठा लिया कि यार मैं फेल हो गया और मैं अब कुछ नहीं कर सकता, तो आपको आप ही रोकते हो. रिमेंबर आई हैव एक्सप्लेन्ड इट टू यू इन द वेरी बिगिनिंग ऑफ द सेशन. दो टाइप के माइंडसेट बताए थे, कौन कौन से, इफ एनीवन कैन एक्सप्लेन, इफ एनीवन कैन राइट इट इन द चैट बॉक्स. दो टाइप के माइंडसेट बताए थे मैंने. कम ऑन, गो इट, गो फॉर इट. कौन से दो टाइप के माइंडसेट थे वो, कोई बता सकता है सेशन के स्टार्ट में? कि लोगों के दो टाइप के माइंडसेट होते हैं मनीष, तो लिख के बताएगा चैट बॉक्स में एनीवन? ग्रोथ माइंडसेट. गुड. अनदर वन इज फिक्स्ड माइंडसेट. जो लोग फिक्स्ड माइंडसेट वाले होते हैं वो लोग जनरली रिजेक्शन के आगे बढ़ नहीं पाते हैं. जो लोग ग्रोथ माइंडसेट वाले होते हैं वो रिजेक्शन के आगे बढ़ते हैं. इसीलिए मैंने आपको फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो स्लाइड बताई थी स्टार्ट में ही, कुछ स्लाइड्स जो बताई थी उसमें ग्रोथ माइंडसेट और फिक्स्ड माइंडसेट के बारे में भी बताया था कि वी शुड ऑलवेज हैव अ ग्रोथ माइंडसेट. कि आज फेल हुआ कोई बात नहीं, कल मैं सक्सेस पा लूंगा. ओके, कल मैं कुछ और कर लूंगा. फाइन, दिस इज द थिंग. सो होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन इन अ वे विच कैन मोटिवेट यू टू फेस द रिजेक्शन एंड टू लर्न फ्रॉम इट. Yes, sir. Next question. Another question is difference between CV and resume. What is the difference between CV and resume? Resume. जैसे मैंने पहले भी start में बताया कि resume जो होता है ये बहुत ही short one page या two page का बनता है, जो generally freshers या एक दो तीन साल का किसी को experience हो उन लोगों का होता है, उन लोगों के लिए resume बनता है. जैसे आप लोग भी resume ही बनाएंगे. CV जो होता है वो curriculum vitae होता है, which is a kind of you know summary of a person's life. जिसमें जो है तो उनकी पीएचडी उन्होंने कितनी की है या उनके कितने रिसर्च पब्लिकेशन है, वो रिसर्च पब्लिकेशंस के नाम क्या क्या है, अवार्ड्स कौन कौन से उन्होंने जीते हैं, रिकॉग्निशंस कौन कौन से पाए हैं, उन्होंने जो जो पोजीशंस पे जॉब किया है उसमें एक एक पोजीशन पे क्या क्या काम हैंडल किए हैं. अभी आप जैसे मुझे ओवर अ डिकेड एक्सपीरियंस है, मुझे नियरली 14-15 ईयर्स का आज एक्सपीरियंस है. आई कैन राइट मेरा जो बनता है वो सीवी बनता है, क्योंकि मेरे पास में इतनी चीज़ें हैं बताने के लिए. ठीक है, कि मैंने एक एक पोजीशन पे आई हैव वर्क्ड इन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स विद डिफरेंट कंपनीज, तो मैं हर एक चीज को उतना लिख सकता हूँ जो कंपनी को लगेगा कि हाँ यार मेरे लिए ये चीज़ बेनिफिट है. ऐसे कई सारे लोगों के सीवी होते हैं, बहुत सारे लोगों के होते हैं, प्रोफेसर्स के, प्रोफेशनल्स के. जो फ्रेशर्स होते हैं उनके लिए सीवी होता है. फाइन, नेक्स्ट. डोंट हैव एनी अदर क्वेश्चन टिल नाउ, सो एनी अदर क्वेश्चन एनीवन? हैंड रेस कर लो आप, और अपना आपको जो है तो अनम्यूट करके सर पूछने के लिए बोल देंगे अगर आपको पूछना है. यस, वी विल अलाउ इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन. ओके सर, थैंक यू साहिल सर फॉर सच अ वंडरफुल सेशन. नाउ आई रिक्वेस्ट सैयद आदिल टू प्लीज गिव अ वोट ऑफ थैंक्स, एंड बिफोर दैट आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल द पार्टिसिपेंट टू प्लीज शेयर देयर फीडबैक्स, एज आई हैव शेयर्ड द गूगल लिंक इन द चैट बॉक्स. सो यू प्लीज शेयर सो दैट वी कैन वर्क टुगेदर इन फ्यूचर ऑल्सो एंड इम्प्रूव.
गुड आफ्टरनून ऑल सर जी. फ्रॉम बिहाफ ऑफ आवर प्रिंसिपल तारिक देशमुख एंड आवर चेयरमैन RMS Institute of Pharmacy, we are very thankful to giving your precious time for us. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much, sir, for your kind, such kind words. I know Tarik Deshmukh, sir. Give my regards to him and salam boliyega unko bhi. But here I want to just tell the students that you all should have, आपको एक चीज समझ में आना चाहिए. ये सारे सेशंस से आपके कॉलेज करवा रहे हैं, एमपी करवा रहे हैं आपके लिए सेशंस, ये सब आपकी भलाई के लिए है, आपके बेहतरी के लिए है, ताकि आप एक सोसाइटी में एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बन सको, एक रिस्पॉन्सिबल फार्मासिस्ट बन सको. ओके, बहुत सारे लोग पूछते हैं हमको जब हम ऐसे बहुत सारे, मैं और भी अलग अलग टाइप के सेशंस देता हूँ जैसे इमोशनल इंटेलिजेंस पे और भी चीज़ों पर, तो लोग पूछते हैं कि सर सक्सेस क्या है. कई लोग पूछते हैं सर सक्सेस क्या है. आप बोलते हो कि फेलियर ले लो, फेलियर ले लो, फेलियर ले लो, सक्सेस क्या है? Success is something when you feel happy along with having sense of responsibility. देखो बहुत अच्छे से बात को समझो कि मैं खुश हूं मगर मेरे अंदर में sense of responsibility भी है, तो समझ लेना कि आप success हो रहे हो. अगर मेरी खुशी से किसी और को नुकसान पहुंच रहा है, ठीक है, तो मैं success नहीं हूं. समझे? तो ये चीज अगर जब आप समझ लोगे कि मैं खुश भी हूं और रिस्पॉन्सिबल भी हूँ कि मेरे वजह से किसी को दुख भी नहीं पहुंच रहा है और माशरे में कुछ लोगों को कुछ अच्छी चीजें मिल रही है, तो देन अंडरस्टैंड दैट यू आर गोइंग टू द पाथ ऑफ सक्सेस. सो होप आई हैव गिवन यू अ सेशन विच यू कैन रिमेम्बर एंड यू विल अप्लाई दीज थिंग्स इन योर लाइफ. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू एवरी वन. वी आर एंडिंग द सेशन एंड आई वुड रिक्वेस्ट सैयद सर प्लीज आस्क योर स्टूडेंट्स टू प्लीज शेयर देयर फीडबैक एंड थैंक यू वंस अगेन.